विशेष करके मात्र हूँ सर, तो तूने क्या बोलते हैं बिंदी मैडम की परमिशन ली थी स्टार्ट करने से पहले? अच्छा, तो मैं तो मैम दो नहीं थे सीनियर एक्सपर्ट। अच्छा, मैं तो ये नहीं चाहिए तो राइट में करो देख कौन देख तो इधर देख नहीं कर देख काम कर रहे ग्यारह को मच बेवरेजेस करना है। प्लीज बिगिन। ओके सर, हेलो, गुड मॉर्निंग ऑल। Myself, Amit Chaudhary, working as lecturer. Today, I have arranged a webinar that will be taken by Dr. Rajkumar, sir. He is working as a director at the Galaxy Global Group of Institution at Ambala, Haryana. He has completed his PhD in 2007 from NIT Kurukshetra. He has published more than 15 papers, attended and organized various workshops. He is an expert in theory of machine. Respected Bindi ma'am, our HOD is also over here. Bindi ma'am, shall we start the webinar? We welcome Rajkumar sir, Dr. Rajkumar sir, for webinar at Parul University. We are very pleased, sir, that you have taken this noble step to give your knowledge to our staff and students during this critical time. So we are really obliged. Thank you so much, sir, and welcome you once again. Thank you, ma'am. Thank you very much. Amit, should I start? Ma'am, shall we start the webinar, ma'am? Yes, we can start. Okay. Okay, sir, we can start. Yeah, good morning, Bindi Thakkar, ma'am. Thank you very much to giving me this opportunity. Thank you very much, Mr. Bijesh ji. And my dear Amit Chaudhary, I always appreciate your efforts during your student time at SKITE Kurukshetra, and now you are working here in Parul University as a lecturer. I appreciate your efforts. So I hope my dear students of this Parul University are able to listen me now. Yes, sir. Yes, we cannot see the participants, but gradually they are joining and staff has also started joining. Okay, ma'am. So should I start now with my presentation? Na? Yeah. Thank you. Yes, sir. So this is me, Dr. Rajkumar, Director of Galaxy Global Group of Institution, Ambala, Haryana. So I am here giving you my phone number and email ID. All those who are interested may get it noted so that afterwards we complete this session. If they had some questions, they can ask me directly on my mail or my WhatsApp me. So I may be able to produce the answers to them, because I know that online it is not possible to take up all the questions and the things to clear out on that. This is, and let me tell you very frankly, this is my first time that I am giving a seminar on technology like that, na? So there be some mistakes will be there, so you may pardon me in advance. Let us get connected to subject that is called theory of machine. So the most important word here written is machines. तो हम सबके घर में मशीन्स हैं, हमारे पास फैंस हैं, हमारे पास स्कूटर्स हैं, हमारे पास सिलाई मशीन्स हैं, बहुत सारी मशीन से हम लोग घिरे हुए हैं। और अब तो एक टाइम ऐसा है कि हम लोग टोटल इलेक्ट्रॉनिक मशीन से घिरे हुए हैं। हालांकि हमारा जो पार्ट है जो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं उसमें इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स को हम लोग बिल्कुल नहीं समझेंगे। हम लोग सिर्फ इसमें मैकेनिकल पार्ट्स को इम्पोर्टेंस देंगे कि मैकेनिकल पार्ट्स का इन मशीन्स में क्या इम्पोर्टेंस है। So here I have written word theory of machines. Why it is called theory of machine? It is very important to understand. See, doctors and engineers, they are same. If a doctor does not know
where is kidney, then it is useless for his work, what he is doing. And similarly, if a engineer does not know in a machine where is gear, where is a crank shaft, where is a cam shaft, what are the bearings, so these things are useless for an engineer to do his engineering. So in a machine, there are so many things which we go on gradually and find out how a machine can be constructed with various elements. So this word machine, we have written over here, then word is written theory of machine. So what we are going to study today, we are going to study the theory, what is the theory behind to make a machine. So I have written another line, that is called kinematics of machine, then another line, dynamics of machine. So let me differentiate these things for you and it will become more easier to understand. Kinematics of machine is nothing but the study of relative motions without considering the forces. तो जब हम machines की बात कर रहे हैं बेटा, तो हम machines के अंदर जो छोटे छोटे parts हैं उनके ऊपर concentrate कर रहे हैं. एक बड़ी machine, you let us say you take a car or you take a bike, आप लोगों को दिखती है बाइक एक फुल मशीन, बट बाइक के अंदर छोटे छोटे इतने पार्ट्स होते हैं, उन सब को थॉरली स्टडी करने को हम लोग बोलते हैं थियरी ऑफ मशीन्स. सो इसमें जो एक वर्ड लिखा है हम लोग काइनेमेटिक ऑफ मशीन, दैट मीन्स कि हम लोग सिर्फ जो डिफरेंट पार्ट्स हैं उनकी मोशन के ऊपर कंसंट्रेट करते हैं जब हम लोग काइनेमेटिक ऑफ मशीन को कंसिडर करते हैं. जब हम लोग डायनामिक्स ऑफ मशीन में भी, आप इसको अपने अगले सेमेस्टर में पढ़ेंगे, जब हम डायनामिक्स ऑफ मशीन एक सब्जेक्ट को कंसिडर करते हैं तो हम लोग उस मशीन पे आने वाले फोर्सेस को कंसिडर करते हैं. सो इन फर्स्ट पार्ट वी अंडरस्टैंड व्हाट टाइप ऑफ मोशंस दे हैव, एंड इन सेकंड पार्ट वी अंडरस्टैंड व्हाट टाइप ऑफ फोर्सेस आर कमिंग ऑन देम. नाउ फोर्सेस कम इन ए टू वे, वन इज काइनेटिक्स, अनदर इज स्टैटिक्स. मींस when the machines are in running position, that comes under kinetics, and when the machines are in equilibrium state, so equilibrium state ko kai log confuse karte hain ke sir machines khadi hain to uspe jo forces aa rahe hain, it is not like that ke machines khadi hain wo chal nahi rahi to uspe jo forces aa rahe hain. iska matlab hota hai jab aap unko ek aise system pe le aate hain ke wo equilibrium mein run karti hain, उनके सब पार्ट्स के ऊपर इक्वल फोर्सेस आ रहे होते हैं और इक्वल रिएक्शंस आ रहे होते हैं और उनके अंदर कोई ऐसी मूवमेंट नहीं होती जिसकी वजह से वाइब्रेशंस क्रिएट हों, तो उस टाइप की स्टडी को हम लोग स्टैटिक्स में पढ़ते हैं. बट आज का टॉपिक हम लोग जो कंसंट्रेट कर रहे हैं वो ये सब्जेक्ट है, दैट इज काइनेमेटिक्स ऑफ मशीन. और क्योंकि ये बहुत ब्रॉड सब्जेक्ट है तो मैं इसमें आज सिर्फ एक छोटा सा पार्ट ले पाऊंगा, दैट इज कॉल्ड लिंक्स. आई विल सी इफ इन द मीन टाइम आई मे कमर cover some cams or something else. Let us see how time permits to us. So let us start one by one to understand the thing. The second slide shows you a machine. So yahan ek genset maine dikhaya hai. So machines are the devices used to accomplish the work, whatever be the work you have with you. Agar usko accomplish karna hai, aapko kahin jana hai, to you need transporting machines. अगर आपको हवा खानी है तो यू नीड कूलर मशीन्स, एसी मशीन्स. अगर आप लोगों को किचन में कुछ काम करना है तो वी हैव मिक्सीज विद अस, एंड सो मेनी मशीन्स आर अवेलेबल अराउंड अस. सो यहाँ एक सिंपल जस्ट टू नो हाउ कि एक मशीन क्या होती है, मैंने आपको यहाँ पे एक जेनसेट का एग्जांपल दिया है जिसमें आपको एक फ्लाई व्हील दिख रहा है, आपको एक बेस दिख रहा है. ये बेस बहुत इंपॉर्टेंट है मशीन्स में. हमारी सभी मशीन्स पहले, सबसे पहले हम लोग बेस ही डिज़ाइन करते हैं, उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं. तो जब हम काइनेमेटिक्स ऑफ मशीन सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, इसमें लिंक की बात कर रहे हैं, तो इसके बाद आपके पास आगे आने वाले सब्जेक्ट्स रहते हैं जिनमें आप डिज़ाइन करते हैं. सो डिज़ाइन, अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि आप एक गियर को डिज़ाइन कीजिए, और बींग ए मैकेनिकल इंजीनियर, अगर आपके दिमाग में गियर का पिक्चर नहीं आता है तो आपकी इंजीनियरिंग जो है वो मेरे हिसाब से यूजलेस है, वो बेकार है. तो ये सब्जेक्ट बेसिकली वो सब्जेक्ट है जो आप लोगों को रिलेट करता है हर उस छोटे पार्ट से जिससे मिलके मशीन बनती है. सो माय नेक्स्ट स्लाइड शो यू. बिफोर आई स्टार्ट एनीथिंग, लेट अस प्ले दिस स्मॉल. सो यू सी इन दिस स्लाइड आई एम शोइंग यू दिस स्विंग मशीन. सबके घर में मिलती है सिलाई की मशीन. अब तो ये भी इलेक्ट्रॉनिक्स कन्वर्ट हो गए हैं, बट स्टिल जो मैकेनिकल पार्ट्स हैं वो एज सच ही हैं, उनमें चेंजेस नहीं हुए हैं.
आप सब ने इसको देखा होगा, आप इधर से मूव करते हैं, आप यहाँ से इसमें कपड़ा अप्लाई करते हैं, कपड़ा सिल के दूसरी साइड से बाहर आ जाता है। बट कभी हमने ये नहीं सोचा कि इसके अंदर क्या मैकेनिज्म है और वो क्या चीज़ें हैं जो इस कपड़े को सिल के बाहर, बस ये है कि वी स्टार्ट यूजिंग इट, वो हमें यूज़ करना आ गया तो यू फील एट कि वी आर एक्सपर्ट। बट नॉट माई डियर, बींग ए मैकेनिकल इंजीनियर, आपको इसको यूज़ करना एक्सपर्टाइज नहीं है, आपको इसको डिज़ाइन करना और बनाना एक्सपर्टाइज ही है। तो यहाँ आप दूसरे इसमें पैरेलल में देख रहे हैं जो एक्चुअली इसमें बॉबिन को शो करता है कि बॉबिन में और ऊपर वाले थ्रेड से किस तरह से चीज़ें मूव करती हैं। तो बेसिकली जो मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ इसको बोलते हैं हम मैकेनिज्म, उस मैकेनिज्म से बनती है एक मशीन। तो अभी मैं इन वर्ड्स को धीरे धीरे एलेबोरेट करूँगा कि मैकेनिज्म क्या है, मशीन्स क्या हैं। तब तक हम चलते हैं अपनी सेकेंड स्लाइड पे। Some issues are there in my PPT. So, ये एक और मशीन है, अगर आप इसको रिकोलेक्ट कर पाए तो दिस इज कॉल्ड वॉशिंग मशीन। आप देखिए इसके अंदर मूवमेंट्स हो रही हैं क्लॉक वाइज एंटी क्लॉक वाइज। तो हम लोग सब ये देख के बड़े खुश होते हैं कि क्लॉक वाइज एंटी क्लॉक वाइज मूवमेंट ये कर रहा है, बट बिहाइंड दिस क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या एलिमेंट्स हैं जो लगे हुए हैं, किस तरह के लिंक्स हैं, वो सब हम अभी देखते चले जाएंगे कि क्या क्या लिंक्स हैं जो इसमें अवेलेबल हैं। सो अनदर वन इज टेबल फैन, सब ने देखा होगा है। बट इसमें भी जो चीज़ हम लोगों ने गौर नहीं की है कि क्या चीज़ है जो इसको कभी इस साइड और कभी इस साइड में कभी रोटेट करती है, ये रिवॉल्विंग एलिमेंट इसके अंदर क्या होंगे। हम गए दुकान से एक टेबल फैन लिया और उसको यूज़ करना शुरू कर दिया। तो बेटा हम लोग हर तरफ से इंजीनियरिंग एलिमेंट से घिरे हुए हैं। अगर आप लोग अपनी दृष्टि को थोड़ा तीक्ष्ण बना लेंगे, इफ़ यू फाइंड इट कि हर एक चीज़ को माइन्यूटली बाय द वे ऑफ ए इंजीनियर देखेंगे, तो आप फाइंड करेंगे कि टोटल सिस्टम मैकेनिकल इंजीनियरिंग से भरा हुआ है और हमारे पास सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। एक ये है, आपको स्लाइड दिखाते हैं, इसमें आप लोग जो देख रहे हैं ये आपके स्कूटर का या बाइक का इंजन हो सकता है। आप लोग बाइक स्टार्ट करते हैं एंड राइट अवे आप लोग सीधा उसको चला के कहाँ भी आपको जाना होता जाते हैं, बट उसके अंदर क्रैंक शाफ्ट, कनेक्टिंग रॉड, पिस्टन और आपके सिलेंडर्स और वाल्व, ये किस तरह से ऑपरेट कर रहे होते हैं इसके ऊपर हम लोग कभी कंसंट्रेट नहीं करते हैं। सो ये वो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो इस सब्जेक्ट में अगर आप पढ़ते हैं फिर इसको डिज़ाइन करना सीखते हैं तो ये हायर लेवल पे आप लोगों को हेल्पफुल होगा कि आप इस सब्जेक्ट को और थॉरली समझ पाएँ। सो लेट मी स्टार्ट टू प्रॉपरली विद दिस वे कि व्हाट इज़ दिस, दिस इज़ कॉल्ड कंस्ट्रक्शन पाथवे ऑफ ए मशीन, के मशीन कैसे बन जाती है, उसको बनाने के लिए क्या क्या आइटम्स हैं, ये सब चीज़ें हैं जो हम लोग एक एक करके आज डिस्कस करने की कोशिश करते हैं गिवन स्टिपुलेटेड टाइम। तो इसमें देखिए सबसे पहले हम लोग लिंक पढ़ेंगे, फिर दो लिंक को जोड़कर हम लोग काइनेमेटिक पेयर पढ़ेंगे, फिर डिफरेंट काइनेमेटिक पेयर्स को जोड़कर हम लोग काइनेमेटिक चेन को समझेंगे, फिर काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को फिक्स करके हम लोग मैकेनिज्म निकालेंगे, फिर मैकेनिज्म से हम लोग ट्राई करेंगे फाइंड आउट करने की कि कैसे मशीन से हम लोग उसको रिलेट कर सकते हैं। सो सम थ्योरेटिकल पार्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल एज आई टोल्ड यू वी विल स्टार्ट विद द काइनेमेटिक लिंक, जस्ट गो थ्रू दिस व्हाट इज रिटन ओवर हेयर। Each part of a machine which moves relative to some other part is known as a kinematic link or an element. So, इस link को आप element भी बोल सकते हैं, kinematic link भी बोल सकते हैं, simple link भी बोल सकते हैं, कुछ लोग इसको rigid link भी बोलते हैं, but अभी rigid link और ये सब मैं आपको आगे बताता हूँ कि क्या होते हैं। So, सबसे छोटा part जो आप अपनी मशीन में consider कर सकते हैं जो दूसरे पार्ट के रिलेटिव मूव करता है उसको हम लोग बोलते हैं लिंक, काइनेमेटिक लिंक और एन एलिमेंट।
ये एक पार्ट भी हो सकता है और दो तीन पार्ट को जोड़ करके भी हम लोग एक पार्ट को कंसीडर कर सकते हैं. लाइक आई हैव रिटन इन सेकंड स्टैंजा ए लिंक मे बी कंसिस्ट ऑफ सेवरल पार्ट्स लाइक फास्टन टुगेदर, बट उसमें कंडीशन क्या है कि जो दो पार्ट्स को मिला के आपको एक लिंक बनाना है तो वो दोनों पार्ट्स एक दूसरे के साथ ऐसे जुड़े हों कि उनके बीच में कोई रिलेटिव मोशन नहीं हो. अगर दो पार्ट्स के बीच में रिलेटिव मोशन होगी तो वो दो लिंक्स करेंगे, और अगर दो पार्ट्स के बीच में रिलेटिव मोशन नहीं होगी तो वो एक लिंक करेंगे. तो ये एग्जांपल इसमें दे सकते हैं हम रेसिप्रोकेटिंग स्टीम इंजन. हालांकि अब ये इंजन्स बंद हो गए हैं बट स्टिल इन आवर बुक्स दीज एग्जांपल्स आर रीडली अवेलेबल. अगर हम लोग पिस्टन पिस्टन रॉड और क्रॉस हेड को आपस में जोड़ देते हैं बेटा तो इट विल बिकम ए वन लिंक. अदरवाइज पिस्टन इज ए सेपरेट लिंक, पिस्टन रॉड इज ए सेपरेट लिंक एंड क्रॉस हेड इज ए सेपरेट लिंक. अगर ये तीनों एक दूसरे के अगेंस्ट मूव करते हैं तो ये सेपरेट लिंक है, बट अगर इन तीनों को हम लोग जोड़ देते हैं देन इट विल बेक ए वन लिंक. देन कनेक्टिंग रॉड विद बिग एंड एंड स्मॉल एंड बेयरिंग्स कॉन्स्टिट्यूट ए सेकेंड लिंक. सी इन कनेक्टिंग रॉड देन वन स्मॉल एंड एंड वन बेयरिंग एंड एंड बोथ हैंड्स वी हैव द बेयरिंग्स. सो कनेक्टिंग रॉड अपने आप में एक लिंक है, बट अगर उसके साथ ये स्मॉल एंड बेयरिंग्स और बिग एंड बेयरिंग्स को हम जोड़ देते हैं देन इट विल बिकम्स ए लिंक. अगर ये तीनों आपस में कॉमन है देन another type of link which has been constructed that is called crank, crankshaft and flywheel. Agar ye teeno aapas mein jude hue hain, otherwise crank is a different link, crankshaft is a different link and flywheel is a different link. But agar ye teeno jude hue hain aapas mein aur inke beech mein koi motion nahi hai to ye they can be considered as a one link. As I have shown in this figure, यहाँ पे मैंने सबको अलग अलग लिंक के रूप में दिखाया है. पिस्टन अलग लिंक है क्योंकि पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड के बीच में एक मोशन है तो कनेक्टिंग रॉड अलग लिंक है. कनेक्टिंग रॉड और क्रैंक शाफ्ट के बीच में अलग मोशन है तो वो अलग लिंक है, और ये सब एक फिक्स्ड लिंक के तहत चलते हैं. अगर फिक्स्ड लिंक नहीं है तो हमारा सब मैकेनिज्म मशीन सब फेल है. दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू अर्लियर कि सबसे इम्पॉर्टेंट इज दिस कि हमारा कौन सा लिंक फिक्स है. क्यों हम आगे आगे जब इसमें पढ़ेंगे, आप लोग शायद इसको मुझे बताया गया है कि आपका रिवीजन पार्ट है तो यू मे हैव नो दिस कि जितना भी हम लोग लिंक का फिक्सेशन चेंज करते जाते हैं फ्रॉम लिंक वन टू लिंक टू, लिंक टू टू लिंक थ्री, तो उसी तरह से हमारे मैकेनिज्म के इन्वर्शंस क्रिएट होते रहते हैं. सो दिस इज हाउ काइनेमेटिक लिंक्स कैन बी एक्सप्लेन. सो इन दिस डायग्राम पिस्टन इज ए डिफरेंट लिंक, दिस फिक्स्ड वन दैट इज कॉल्ड फ्रेम एंड ए सिलेंडर दैट इज फिक्स्ड ओवर हियर, ये एक अलग लिंक है. कनेक्टिंग रॉड अलग लिंक है, क्रैक शाफ्ट अलग लिंक है. अब जब हम लिंक की बात करते हैं तो लिंक तीन तरह के हैं हमारे पास. हमारी बुक्स में हम लोगों ने इसको पढ़ा हुआ है. सबसे पहली तरह के लिंक्स हैं जिनको हम बोलते हैं रिजिड लिंक्स. रिजिड लिंक्स वो लिंक्स हैं बेटा जो जब उनके ऊपर किसी मोशन को ट्रांसफर करने की बात आती है तो उनकी जो एक्चुअल शेप होती है वो डिस्ट्रॉय नहीं होती. सपोज ये एक लाइन आपके सामने है, दिस लिंक इज कॉल्ड ओपी लिंक. अगर इस ओपी लिंक को मैं मूव करता हूँ तो ये बीच में से कहीं बेंड नहीं होता है, बकल नहीं होता है, ये बिल्कुल ऐसा ही रिजिड बना रहता है. तो इस तरह के सब लिंक्स उनको हम लिंक्स को बोलते हैं रिजिड लिंक. सो लिंक विच डज नॉट अंडरगो एनी डिफॉर्मेशन वाइल ट्रांसमिटिंग मोशन. क्यों? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि हम लोग अगले सेमेस्टर में डायनामिक्स ऑफ मशीन पढ़ेंगे तो यही लिंक्स तब फोर्स को ट्रांसफर करेंगे. अभी क्योंकि हम काइनेमेटिक पढ़ रहे हैं तो इसमें सिर्फ ये मोशन को ही ट्रांसफर करेंगे. और जब ये वाला लिंक अब मोशन को इधर से उधर ट्रांसफर करता है तो उसकी शेप में उसके साइज में कोई चेंज नहीं आता, तो इस तरह के लिंक्स को हम लोग बोलते हैं रिजिड लिंक. जब हम लोग रिजिड लिंक को पढ़ते हैं तो रिजिड लिंक में आगे कुछ टाइप्स हैं, मैं आपको अभी एक्सप्लेन किए देता हूं क्योंकि जब न्यूमेरिकल पोर्शन आता है तो दीज आर वेरी हेल्पफुल. ये देखिए यहाँ मैंने इसका फर्स्ट रिजिड लिंक का फर्स्ट एक स्टाइल बताया है जिसको हम बोलते हैं बाइनरी लिंक. व्हाई इट इज कॉल्ड बाइनरी? बाइनरी मींस टू. सो ऐसा लिंक जिसको हम लोग दो जगह से जोड़ पाए. सो यहाँ पे मैं आपको एक कनेक्टिंग रॉड दिखा रहा हूँ, दिस इज कॉल्ड बिग एंड एंड अदर इज स्मॉल एंड. तो एक स्मॉल एंड जो है वो पिस्टन के साथ जोड़ देते हैं, बिग एंड जो है हम क्रैंक के साथ जोड़ देते हैं. सो दैट के ये वो एलिमेंट है बेसिकली जो आपकी रोटेटरी मोशन को रेसिप्रोकेटरी मोशन में कन्वर्ट करता है. व्हाट इज रोटेटिंग? क्रैंक. के क्रैंक इज रोटेटिंग. व्हाट इज रेसिप्रोकेटिंग? पिस्टन इज रेसिप्रोकेटिंग.
सो दैट इज वाई इट इज कॉल्ड बाइनरी लिंक, क्योंकि हम लोग इसको दो जगह से जोड़ते हैं, तो दो दो को हम लोग हमेशा बोलते हैं बाइनरी. सो आई दैट आई रिटन लिंक विच अटैच्ड एट टू डिफरेंट पॉइंट्स इन ए मैकेनिज्म इट कॉल्ड बाइनरी लिंक. सो ये कनेक्टिंग रॉड का एग्जाम्पल आपको सब जगह देखने को मिलता है. देन सेकेंड टाइप ऑफ लिंक इज टर्नरी लिंक, दैट मीन्स एक लिंक जिसको हम तीन जगह से जोड़ पाएंगे. तो अब जब हम न्यूमेरिकल करते हैं तो वहाँ हम लोग मोस्टली बाइनरी लिंक को लेके ही कंसिडर करके ही अपने न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते हैं. तो एक कन्वर्जन आता है जिसके हिसाब से टर्नरी लिंक, तो वन टर्नरी लिंक इज इक्वल टू टू बाइनरी लिंक्स हम लोग इसको कंसिडर करते हैं और न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते हैं. तो ये टर्नरी क्यों है, देखिए इसके साथ की पिक्चर में मैंने आपको दिखाया हुआ है कि इसके साथ यहाँ भी एक लिंक जुड़ा हुआ है, यहाँ भी एक लिंक जुड़ा है, यहाँ भी. तो इस प्लेट के साथ हम तीन तरह से लिंक जोड़ सकते हैं और डिफरेंट मोशंस हम लोग क्रिएट कर सकते हैं बाय फिक्सिंग दिस वन और बाय फिक्सिंग दैट वन और फिक्सिंग दैट वन. वो भी आगे देखते हैं कि फिक्स करने से हमें कैसे कैसे मोशंस मिलती हैं बेटा. नेक्स्ट टाइप इज क्वाटरनरी, मीन्स अब नाउ वी हैव ए लिंक जिसको हम लोग चार जगह से जोड़ सकते हैं, तो इसको हम बोल देते हैं क्वाटरनरी लिंक. सो लाइक बाइनरी लाइक टर्नरी वी हैव दिस अनदर लिंक जिसको हम चार जगह से जोड़ देते हैं. सो सेकेंड टाइप ऑफ लिंक, सो फर्स्ट टाइप ऑफ लिंक अब आप लोगों ने पढ़ लिए, आप लोगों को रिवाइज हो गया, विच इज कॉल्ड अवर रिजिड लिंक्स, मीन्स जिनके अंदर उनकी शेप चेंज नहीं होती है जब हम लोग उसमें मोशन को इधर से उधर ट्रांसफर करते हैं. सो दिस इज सेकेंड टाइप ऑफ लिंक विच इज कॉल्ड फ्लेक्सीबल लिंक. एक्चुअली अगर आप देखें तो ये चेन है जो छोटे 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 लिंक से मिलके बनी हुई है, और ये छोटे बेसिकली आपस में रिजिड ही हैं, बट इनको हमने इतने ज़्यादा जॉइंट्स दे दिए हैं कि जब हम लोग इसमें मोशन को मूव करें, मोशन को ट्रांसफर करेंगे फ्रॉम दिस साइड टू दैट साइड, तो ये जो है ये ऊपर नीचे मूव कर सकती है, ये फ्लेक्सिबल है, दैट्स वाई इट इज कॉल्ड ए फ्लेक्सिबल लिंक. बट एक डिफरेंस आ जाता है फ्लेक्सिबल और रिजिड लिंक में. रिजिड लिंक में आप पुश पुल दोनों चीज कर सकते हैं, फ्लेक्सिबल लिंक में आप यू कैन नॉट पुश बाय दिस, आपको सिर्फ एक ही एक्शन से काम लेना होता है, दैट इज कॉल्ड पुल एक्शन. तो आप लोगों ने पढ़ा होगा इसमें एक स्लैक साइड होती है, इसमें एक टाइट साइड होती है. टाइट इज ऑलवेज पुलिंग एक्शन जो फोर्स करती है अपनी तरफ, है ना, और इस तरह से रोटेट होती है. बट माई पॉइंट ओवर हेयर इज कि दिस टाइप ऑफ लिंक इज कॉल्ड ए फ्लेक्सिबल लिंक. तो आपकी बेल्ट चेन्स रोप्स और स्प्रिंग्स ये सब जितने हैं जिनकी पोजीशन थोड़ी सी डिफॉर्म हो जाती है जब ये एक लोग एक जगह से दूसरी जगह मोशन को ट्रांसफर करते हैं, तो इनको हम बोलते हैं फ्लेक्सिबल लिंक्स. तो ये थोड़ा सा मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से हमारी चेन वर्क करती है. वी हैव ए ड्राइवर, यू सी ड्राइवर इज ऑलवेज पुलिंग फ्रॉम द स्प्रॉकेट इन ड्रिवन साइड. तो जैसे जैसे ड्राइवर पुल करता होगा, आप लोगों की साइकिल में अगर आप लोग साइकिल को ये ध्यान से देखते तो आप लोगों को पता चल जाता काइनामेटिक्स ऑफ मशीन का कितना यूज़ किया हुआ है. तो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स है आपकी काइनामेटिक्स मशीन. ये आपका पैडल है, पैडल फिर क्रैंक के साथ जुड़ा है, क्रैंक कनेक्टिंग रॉड के साथ जुड़ी है, कनेक्टिंग रॉड फिर इस फ्लाई व्हील के साथ जुड़ी है. तो यही फोर बार सिस्टम आपको यहीं एक्सप्लेन हो जाता है. तो ये बेटा सिस्टम है आपका फ्लेक्सिबल का. तीसरी तरह के लिंक्स भी हमारे साथ अवेलेबल हैं जिनको हम बोलते हैं फ्लूइड लिंक्स. द लिंक इन विच फ्लूइड इज यूज टू ट्रांसमिट मोशन इज कॉल्ड एज ए फ्लूइड लिंक. सो इसमें क्या है, इसमें जो लिंक है बेसिकली वो है ये फ्लूइड. इधर आप इधर थोड़ा सा प्रेशर डालेंगे तो ये फ्लूइड इधर इसको पास्कल लॉ के ऊपर बेस हम लोग समझते हैं. जितनी भी आपकी हाइड्रोलिक ब्रेक्स हैं, आपकी हाइड्रोलिक लिफ्ट्स हैं, आपकी हाइड्रोलिक स्क्रू जैक्स हैं, ये सब आपके इस लिंक की वजह से चलते हैं. सो दिस इज बेसिकली फ्लूइड लिंक, जिसके एक एंड पे जो बहुत स्मॉल होता है वो हम लोग प्रेशर क्रिएट करते हैं और बिग एंड पे हम लोगों को इसके रिजल्ट्स मिलते हैं. तो यहाँ मैं आपको इसका एग्जांपल दिखाता हूँ, देखिए किस तरह से आपके फ्लूइड लिंक काम करते हैं. ये स्क्रू जैक का है, आप लोग धीरे धीरे इस लिंक को प्रेशराइज करते चले जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये धीरे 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 ऊपर उठता चला जाएगा. तो जो फोर्स आप लगा रहे हैं वो बहुत कम है, बट जो फोर्स वजन आप उठा रहे हैं, वेट आप उठा रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा है. सो सिमिलरली हम लोग स्मॉल फोर्स अप्लाई करते हैं अपनी कार की ब्रेक्स पे, अपनी डिस्क ब्रेक्स पे जो बाइक्स में होती हैं, और आपको उसके रिजल्ट में बहुत तेज़ चलती हुई बाइक, बहुत तेज़ चलती हुई कार जो है वो सडनली रुक जाती है. तो
ये जो लिंक इसमें काम करता है, जो ये रेड कलर का लिंक आप देख पा रहे हैं, दिस इज कॉल्ड फ्लूइड लिंक। तो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ लिंक्स। तो मैंने आपको बताया कि बहुत छोटे छोटे लिंक्स हैं जिनको हम आपस में जोड़ेंगे और हम लोग एक नई चीज बनाएंगे विच कॉल्ड ए काइनामेटिक पेयर। सो काइनामेटिक पेयर में क्या मतलब हुआ? काइनामेटिक पेयर का मीन्स हमारे पास सबसे पहले काइनामेटिक लिंक्स थे, अब दो लिंक्स को हम लोगों ने जोड़ दिया और जोड़ के एक काइनामेटिक पेयर बना दिया। बट इसमें एक कंडीशन रहती है कि कोई दो जोड़ने के बाद, एक तो उनके बीच में रिलेटिव मोशन होना चाहिए, दूसरा उनकी जो मोशन है वो डेफिनेट डायरेक्शन में होनी चाहिए। ये नहीं है कि आपने, अब मैंने क्या किया, इसको जोड़ा इसको जोड़ा, दैट इज़ कॉल्ड कनेक्टिंग रॉड, दैट इज़ कॉल्ड पिस्टन, इन दोनों को जोड़ दिया, बट ये दिस ग्रीन वन विच इज़ कॉल्ड सिलेंडर, इसको हम यहाँ से मान लीजिए रिमूव कर देते हैं। और फिर मैं आपके, आप इसको इमेजिन कीजिए कि आप कनेक्टिंग रॉड मूव कर रहे हैं, तो आपका पिस्टन इस डायरेक्शन में भी जा सकता है, आपका पिस्टन इस डायरेक्शन में भी जा सकता है, आपका पिस्टन इस डायरेक्शन में भी जा सकता है। सो हमें यहाँ पे डेफिनेट डायरेक्शन मिलेगी, तभी हम लोग बाद में इसको मशीन में कन्वर्ट कर सकते हैं, अदरवाइज ये काइनामेटिक पेयर फेल हो जाएगा, इसका कोई यूज़ नहीं है। तो यहाँ मैंने इसको डेफिनेट डायरेक्शन देने के लिए क्या किया है कि सिलेंडर की वॉल्स के अंदर इसको कंस्ट्रेंट कर दिया है। सो आप लोगों ने इसको पढ़ा होगा, कंस्ट्रेंट है ना, कंप्लीटली कंस्ट्रेंट और सक्सेसफुली कंस्ट्रेंट मोशन के लिए। तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जब भी हम काइनामेटिक पेयर को डिस्कस करेंगे तो दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं वो उसमें, सबसे पहले ये कि दोनों लिंक्स की आपस में रिलेटिव मोशन हो, दोनों की हो, तीनों की हो, जितने भी लिंक्स आपने टच किए हैं उनके बीच में रिलेटिव मोशन होनी चाहिए, और जो मोशन है दैट शुड बी इन ए पर्टिकुलर डायरेक्शन। ये नहीं वो किधर भी होगी है, बाजार ऐसा नहीं है, उसकी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन होनी ज़रूरी है, तभी हम लोग उससे कोई ना कोई मशीन का बेनिफिट उठा पाएंगे, अदरवाइज नहीं। सो बेटा जब हम काइनामेटिक पेयर्स को पढ़ते हैं तो फिर उसकी क्लासिफिकेशन को समझना बहुत ज़रूरी है। देयर आर सो मैनी टाइप्स ऑफ काइनामेटिक पेयर, मैं उनकी एक एक करके आपको चीज़ें समझाए चला जाता हूँ। थोड़ा सा ये डायग्रामेटिकली आपको आई थिंक बुक्स में, क्योंकि 2D रहता है, थोड़ा समझने में मुश्किल होती है, और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि अगर मैं बोलूँ स्लाइडिंग पेयर और आपके दिमाग में स्लाइडिंग पेयर का एग्जाम्पल नहीं आए तो आपकी इंजीनियरिंग यूजलेस है। लाइक हमें बचपन से सिखाया जाता है, देखिए मैं अभी बोलता हूँ एक शब्द और अभी आपके दिमाग में उसकी फोटो आएगी, मैं बोलता हूँ आम, आई से मैंगो, तो मैंगो इमीडिएटली आपके दिमाग में एक मैंगो आ जाएगा, उसका येलो कलर आ जाएगा, वो हल्का सा ग्रीनिश कलर होगा। इफ़ आई से एप्पल तो आपके दिमाग में एप्पल आ जाएगा। तो ये इंजीनियरिंग भी वही ट्रेनिंग है कि इफ़ आई से गियर तो गियर आना चाहिए, इफ़ आई से क्रैंक तो क्रैंक आना चाहिए। सो यहाँ मैं अभी आपको बोल रहा हूँ कि स्लाइडिंग पेयर, तो आप देखिए एक पेयर फिक्स है और दूसरा पेयर उसके ऊपर, सॉरी एक लिंक फिक्स है और दूसरा लिंक उसके ऊपर कंटिन्यूसली स्लाइड कर रहा है। तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि कोई भी दो ऐसे एलिमेंट्स जो एक दूसरे के ऊपर स्लाइड कर पाए तो उनको हम बोलते हैं स्लाइडिंग पेयर। सो यहाँ हम लोगों ने इसकी क्लासिफिकेशन का नाम रखा है अकॉर्डिंग टू नेचर ऑफ रिलेटिव मोशन बिटवीन द लिंक्स। सो इसकी क्लासिफिकेशन में सेकेंड पार्ट इज कॉल्ड टर्निंग पेयर, मीन्स अब आप देखिए दो गियर्स हैं, ये एनलस गियर है और ये इंटरनल गियर है, जिस डायरेक्शन में इंटरनल गियर घूम रहा है एनलस गियर भी उसी डायरेक्शन में घूम रहा है, अदरवाइज अगर आप इस गियर की पोजीशन यहाँ बाहर कर देंगे तो इनकी मूवमेंट्स जो है अपोजिट हो जाएंगी। सो फिक्स है ये, इससे भी पहले वाले डायग्राम से भी आपको फिक्स डायरेक्शन मिल रही है, सेकेंड वाले डायग्राम से भी आपको फिक्स डायरेक्शन मिल रही है। तो यही दो कंडीशंस हैं काइनामेटिक पेयर की, नंबर वन कि उन दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन हो, एंड नंबर टू कि उन दोनों के बीच में डेफिनेट डायरेक्शन में मोशन हो। नाउ आई विल शो यू अनदर एग्जांपल फॉर दिस। थर्ड टाइप इज दैट इज स्क्रू और हेलिकल पेयर, है ना, हम लोग दीवार में कील ठोकते हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड जाती है, हम लोग दीवार में स्क्रू ठोकते हैं और उसको पेचकस से धीरे धीरे घुमाते हैं, तो ये वो स्क्रू और हेलिकल पेयर्स हैं। आप देखिए इसमें एक गियर भी है और आपको एक वॉर्म भी मिल रहा है, वॉर्म और गियर से आप लोग दो तरह की मोशंस ले रहे हैं, दोनों मूवमेंट में है, दोनों अलग अलग डायरेक्शंस में मूव कर रहे हैं। तो इस तरह का पेयर जिससे स्क्रू मोशन और हेलिकल मोशन क्रिएट हो, हम लोग उसको बोलते हैं स्क्रू पेयर। देन वी हैव वन रोलिंग पेयर। रोलिंग पेयर में आपका बेस्ट एग्जाम्पल है दिस बियरिंग, इसके अंदर छोटी छोटी रोलर बॉल्स हैं, ये सरफेस और ये सरफेस आपस में मिलकर एक पेयर बना रही है, विच इज कॉल्ड ए रोलिंग पेयर।
एंड द लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज कार्ल स्फेरिकल पेयर. इससे पहले जितने भी हैं वो सब आपने कहीं ना कहीं देखे होंगे. ये स्फेरिकल पेयर भी आपने देखा होगा. मैं आपको बताता हूँ, अब तो जो हमारे कंप्यूटर के माउस आ गए ना, उनमें नाउ दे आर इलेक्ट्रॉनिकली ऑपरेटेड. आपको कर्सर को मूव करना है तो माउस के नीचे आप उठा के देखिए तो एक रेड कलर की लाइट जलती है. वो लाइट जहाँ जहाँ जाती है कर्सर स्क्रीन पे उधर उधर मूव करता है. पहले हमारे पास कर्सर के मूव करने के लिए ये अरेंजमेंट हुआ करता था. इसमें आप ये सेंटर में सबसे अंदर एक छोटी सी बॉल देख रहे हैं जो 5 डिग्री ऑफ रोटेशन, ये माउस के नीचे जहाँ लाइट अब है वहाँ पहले बॉल हुआ करती थी, है ना. और वो बॉल को हम लोग जैसे जैसे रोटेट करते थे तो हमारा कर्सर भी उसी तरह से स्क्रीन. अब तो चीज़ें बहुत बदल गई, इलेक्ट्रॉनिकली थिंग्स हैव बीन क्रिएटेड बट स्टिल मैकेनिकल हैज इट्स इम्पैक्ट ऑन द थिंग्स ऑल्सो. सो नाउ विल गो टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन. नेक्स्ट टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ काइनेमेटिक पेयर कि उनके बीच का नेचर का कॉन्टैक्ट कैसा है. नेचर कॉन्टैक्ट को हम लोग दो तरह से डिफाइन करते हैं, लोअर पेयर एंड हायर पेयर. ये वर्ड्स बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि जब आगे इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे तो आपको मालूम होना चाहिए कि जो लिंक्स आपने जोड़े हैं उनके बीच में किस तरह का पेयर बन रहा है, वो लोअर पेयर है या हायर पेयर है. तो उसके हिसाब से ही हम लोग उसकी कैलकुलेशंस कर पाएंगे. सो व्हेन द नेचर ऑफ कॉन्टैक्ट बिटवीन टू काइनेमेटिक लिंक इज सरफेस कॉन्टैक्ट, अगर दोनों लिंक्स की सरफेसेस आपस में टच हो रही हैं पूरी की पूरी सरफेस, तो जितने भी आपके स्लाइडिंग पेयर पे आप देखिए वियर एंड टियर बहुत ज़्यादा होता है. क्यों? क्योंकि पूरी सरफेस ऊपर वाले के साथ नीचे वाले के साथ जुड़ी हुई है ना. उसी तरह से स्लाइडिंग पेयर्स के बाद रिवॉल्विंग पेयर्स, टर्निंग पेयर्स, तो जितने भी ये सब अभी हमने पढ़े हैं उन सबको हम लोग बोलते हैं लोअर पेयर, जितने भी अभी इससे पहले की क्लासिफिकेशन में आपने देखे. देन देयर इज कॉल्ड हायर पेयर. हायर पेयर में सरफेस का कॉन्टैक्ट नहीं होगा, सिर्फ लाइन कॉन्टैक्ट होगा या पॉइंट कॉन्टैक्ट होगा. इसका एग्जाम्पल बेस्ट रहता है जब आप एक व्हील को सड़क पे रोटेट करते हैं तो व्हील और सड़क के बीच में सरफेस कॉन्टैक्ट नहीं आता है, सिर्फ लाइन कॉन्टैक्ट आता है. तो इस तरह का कॉन्टैक्ट हमेशा हायर पेयर में आता है. जो बेस्ट एग्जाम्पल है इसी में आज हम थोड़ा सा कवर भी कर पाएंगे शायद, जो कैम एंड फॉलोअर का पेयर बनता है. कैम इज वन लिंक, फॉलोअर इज अनदर लिंक. वो क्या होते हैं मैं आपको आगे जैसे जैसे आप आगे चलेंगे स्लाइड्स में आपको दिखाऊंगा भी. तो कैम एंड फॉलोअर के बीच में जो भी लिंक बनता है दैट इज कॉल्ड ए हायर पेयर. अदर देन जितने भी आपके टर्निंग पेयर, स्लाइडिंग पेयर, रिवॉल्विंग पेयर जो भी आपने देखे हैं वो दे ऑल कॉल्स अंडर लोअर पेयर. देन अनदर टाइप इज अकॉर्डिंग टू मैकेनिकल अरेंजमेंट बिटवीन द लिंक्स. दैट मीन्स दो लिंक्स आपस में कैसे जुड़े हुए हैं. सो यहाँ पे आपके बनते हैं वन इज कॉल्ड क्लोज्ड पेयर. व्हेन द टू काइनेमेटिक लिंक्स आर हेल्ड टुगेदर बाय मैकेनिकली इज नोन एज ए क्लोज्ड पेयर. तो जैसे मैंने ये दो गियर्स का अरेंजमेंट दिखाया है, ये दोनों गियर्स जब आपस में जुड़े जाते हैं तो उनका जो अरेंजमेंट है उसको हम बोलते हैं क्लोज्ड पेयर लिंक. इसमें एक नेक्स्ट लिंक मैं आपको दिखाता हूँ, उससे आपका डाउट क्लियर हो जाएगा. ये देखिए ये है वो अनक्लोज्ड पेयर, है ना. इसमें मैंने क्या किया है, दिस इज कॉल्ड कैम. कैम का प्रोफाइल है और ये फॉलोअर है जो ऊपर नीचे मूव कर रहा है. मान लीजिए कि किसी वजह से जैसे ये वाली लेंथ आई, यहाँ फॉलोअर ऊपर चला गया. अब देर इज नो एनर अदर थिंग विच पुट इट डाउन. तो इसको नीचे लेके आना है तो वी हैव टू पुट दिस स्प्रिंग अरेंजमेंट ओवर देयर. दैट मीन्स या तो ये आएगा ग्रेविटी की वजह से नीचे, अपने वजन की वजह से नीचे आएगा, नहीं आएगा और ऊपर ही अड़ जाता है तो हमें इसके नीचे लेके आने के लिए एक एडिशनल फोर्स लगाना पड़ता है. तो ये होते हैं अनक्लोज्ड पेयर्स, जिसमें हम लोग एडिशनल अरेंजमेंट लगाते हैं ताकि वो मैकेनिकली एक दूसरे के साथ जुड़े रहें. तो इस तरह के पेयर्स को हम बोलते हैं अनक्लोज्ड पेयर. सो ये हमारा हो गया काइनेमेटिक पेयर का पूरा एक्सप्लेनेशन. तो आप लोग हम थर्ड पार्ट पे आते हैं. अगर हम लोगों को लिंक समझ में आ गया है, अगर हम लोगों को काइनेमेटिक पेयर समझ में आ गया है, तो अब हम लोग इसकी थर्ड चीज के ऊपर चलते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं काइनेमेटिक चेन. सो हम लोगों ने क्या किया, दो लिंक्स को जोड़ के एक काइनेमेटिक पेयर बनाया जिसमें एक स्पेसिफिक मोशन थी और एक स्पेसिफिक डायरेक्शन थी, ठीक है. और अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि दो और तीन पेयर्स को जोड़ के एक काइनेमेटिक चेन बनाते हैं. तो काइनेमेटिक चेन में भी कुछ कंडीशन होंगी. काइनेमेटिक चेन इज ए ग्रुप ऑफ लिंक्स आइदर जॉइंट टुगेदर और अरेंज इन ए मैनर दैट परमिट्स देम
टू मूव रिलेटिव टू वन अनदर। सो फर्स्ट कंडीशन इसमें भी वही है कि चेन के बीच में जितने भी लिंक्स के साथ रिलेटिव मोशन बना पाए। ऐसा नहीं है, अब देखिए मैं यहाँ पे ना एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, वन टू एंड थ्री, फिक्स वन जो फिक्स है उसको भी हम लोग लिंक कंसिडर करते हैं। तो एक फिक्स लिंक है, एक ये लिंक है, एक ये लिंक है, ओनली थ्री लिंक्स आर देयर, और मैं चाहता हूँ कि इनके बीच में कोई स्पेसिफिक मोशन क्रिएट कर पाऊँ, तो मैं किसी तरह से भी ना इसको घुमा सकता हूँ ना इसको घुमा सकता हूँ, तो इनके बीच में कोई भी मोशन क्रिएट कर पाना बड़ा मुश्किल है। तो इसको हम लोग बोल देते हैं स्ट्रक्चर, बीज ऐसे लिंक्स जो आपस में जुड़े हुए हैं बट उनके बीच में कोई भी मोशन नहीं हो पा रही है, मोशन को ट्रांसफ़र नहीं करते हैं। देखिए आपकी बिल्डिंग्स में बहुत सारे लिंक्स होते हैं, पिलर्स आर द लिंक्स, बीम्स आर द लिंक्स, है ना। अब वो पिलर और बीम्स अगर मूव करने लगे तो आपकी बिल्डिंग्स गिर जाएंगी। तो दैट्स वाई वी कॉल बिल्डिंग्स एज ए स्ट्रक्चर, बिकॉज उनके लिंक्स मूव नहीं कर सकते, मोशन को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, बट इन ए मशीन हम लोगों को लिंक्स को इस तरह से जोड़ना है कि वो मोशन को ट्रांसफ़र कर पाए, अदरवाइज तो उनका कोई बेनिफिट ही नहीं है। सो मिनिमम हम लोगों ने इसको कंडीशन को वेरीफाई किया हुआ है कि किसी जगह अगर किसी काइनेमेटिक चेन को आपको मूवमेंट देनी है तो मिनिमम नंबर ऑफ लिंक्स रिक्वायर्ड आर फोर। तो एक फिक्स हो जाएगा, वन टू एंड थ्री जो है उसके साथ मूवेबल हो जाएंगे। इसमें अगर आप एक को रोटेट करते हैं तो ये वाला भी मूव करेगा और उसके रिलेटिव ये वाला भी मूव करेगा। सो वही फिर कंडीशन आ गई, काइनेमेटिक चेन का अरेंजमेंट ऐसा होना चाहिए कि लिंक्स एक दूसरे के रिलेटिव मूव कर पाएं, दूसरा उनके बीच की जो मोशन है वो सक्सेसफुली कंस्ट्रेंड होनी चाहिए। दैट मींस उस मोशन की डायरेक्शन से हमें कुछ बेनिफिट हो। ऐसे नहीं है कि अब मान लीजिए ये लिंक इधर घूम रहा है, ये लिंक इधर घूम रहा है, तो इसका कोई बेनिफिट नहीं है। अगर ये वाले को हम एक को मूव करते हैं और इससे हम लोगों को ये वाली मोशन मिलती है, दैट इज कॉल्ड रोटेटरी मोशन और रिवोल्यूशनरी मोशन और ट्रांसफरेटरी मोशन, वट एवर मोशन वी गॉट इट, जिसका हम लोग कल को मशीन में इस्तेमाल कर पाएँ, तो हम लोगों के लिए वही सक्सेसफुली कंस्ट्रेंट मोशंस होती है। सो इसी तरह से बनेगी काइनेमेटिक चेन, और काइनेमेटिक चेन के बाद अब मैं क्या करता हूँ, काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को फिक्स कर देता हूँ। सी यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ है, इस ग्रीन लिंक को फिक्स किया हुआ है। अब मिनिमम नंबर ऑफ लिंक्स आप देख पा रहे हैं, वन इज ग्रीन, टू इज रेड, वन इज ब्लू, दैट मीन्स फोर। और फोर के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, ये ब्लू को रोटेट कर रहा हूँ, और ब्लू को रोटेट करने के बाद इस एक लिंक को मैंने एक्सटेंड किया हुआ है। ये एक्सटेंशन को जो है हम लोग तब यूज़ करते हैं जब हम लोगों को इसको मशीन में कन्वर्ट करना है। तो मैकेनिज्म इसको तब बोलेंगे जब हम काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को फिक्स कर देंगे। जैसे ही काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को आप फिक्स करते हैं तो इट विल कन्वर्ट इनटू ए मैकेनिज्म। अब इस मैकेनिज्म से आप लोग किसी भी तरह की मशीन बना सकते हैं। अब दो तरह के मैकेनिज्म रहते हैं, एक रहता है सिंपल जिसमें चार ही लिंक्स हों, और अगर चार से ज़्यादा लिंक्स आप लोग यूज़ करते हैं तो इट विल बिकम्स ए कंपाउंड मैकेनिज्म। ये चार लिंक्स को जोड़ना और सिंपल मैकेनिज्म का मतलब ये है कि इस मैकेनिज्म की डिग्री ऑफ फ्रीडम हमेशा वन रहती है। आप एक तरह की ही मोशन उस लिंक उस मैकेनिज्म से निकाल पाते हैं, बट अगर आपके पास कंपाउंड मैकेनिज्म रहता है तो आपके पास चांसेस रहते हैं कि आप उस मैकेनिज्म से ज़्यादा तरह की मोशंस क्रिएट कर पाएँ। तो उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, और एक भी हो सकता है। सो यहाँ थोड़ा सा ब्रॉडर वे में मैंने आपको मैकेनिज्म दिखाने की कोशिश की है। आप देखिए ये एक ब्लैक पार्ट जो है जिसको हम लोग बोलते हैं क्रैंकशाफ्ट, ये वो मेंबर है जो रोटेट करेगा। इसके ऊपर एक पुली है जो रोटेट करेगी ड्यू टू दिस क्रैंकशाफ्ट। इसके साथ आप देखिए मैंने एक फ्लेक्सिबल लिंक लगाया है विच इज़ कॉल्ड बेल्ट। ये फ्लेक्सिबल लिंक यहाँ की मोशन को इस बड़ी पुली में कन्वर्ट करता है। ये बड़ी पुली आगे जुड़ी हुई है कैमशाफ्ट के साथ, और ये कैमशाफ्ट रोटेट करती है। कैमशाफ्ट जब रोटेट करती है तो उसके ऊपर ये फॉलोअर है, ये फॉलोअर अनदर लिंक है, और ये फॉलोअर फिर अप एंड डाउन मूवमेंट करता है। फॉलोअर जो है मैंने आगे आप देखिए जोड़ा हुआ है इस वॉल्व के साथ, जिसके साथ स्प्रिंग भी लगा हुआ है, और जब ये ऊपर जाएगा तो ये वाला पोर्शन नीचे दबेगा तो वॉल्व यहाँ खुल जाएगा। अब ये इनलेट वॉल्व होगा तो आपका जो फ्यूल है, जो एयर है, वो इनलेट हो जाएगी। अगर ये एग्जॉस्ट वॉल्व होगा, अगर ये खुलेगा तो अंदर की फ्ल्यू गैसेज जो है वो बाहर चली जाएंगी।
सो छोटे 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 लिंक्स, अब इसमें आप देखिए एक लिंक देन पुली देन फ्लेक्सिबल लिंक एन अदर पुली देन कैम देन फॉलोअर देन टैप टिप टैप मैकेनिज्म्स आर देयर, इनको हम लोग बोलते हैं रैट चैट मैकेनिज्म स्प्रिंग्स। तो छोटे छोटे मैकेनिज्म्स, छोटे छोटे लिंक्स को सॉरी हम लोग जोड़ जोड़ के एक पूरा मैकेनिज्म क्रिएट कर देते हैं, और इस पूरे मैकेनिज्म को जब हम लोग एज ए मशीन यूज़ करते हैं तो वी गेट ए स्पेसिफिक आउटपुट। ये इस टाइम जो मैकेनिज्म आप देख पा रहे हैं ये एक इंजन का मैकेनिज्म है। तो फिर वही बात है, मैं आपसे कहूँगा कि इंजन इंजन आप बहुत बड़ी चीज़ है जो हमारे फाइनल ईयर के, अगर यहाँ पे स्टूडेंट्स बैठे हैं, मैं हमारे यहाँ नॉर्थ इंडिया में बेसिक प्रॉब्लम है फाइनल ईयर में, दे हैव टू मेक ए प्रोजेक्ट, तो उनसे बोलता हूँ भाई प्रोजेक्ट बनाओ तो क्या बनाओगे, दे टोल्ड मी सर हम कार बनाएंगे। कार इज ए वेरी बिग प्रोजेक्ट फॉर यू, आप कार के बजाय आप छोटी छोटी चीजों पे सोचिए ना, आजकल मिनिएचर का जमाना है, हर एक आदमी छोटी चीज पे सोच रहा है। तो आप सोचिए कि आप ये एक इंजन है, इसकी एफिशिएंसी कैसे बढ़ा सकते हैं, आप ऐसे कैम कैसे यूज करें कि आपकी इसकी टाइमिंग इसको कैसे सेट करें सो दैट इट विल बिकम मोर एफिशिएंट। तो ये चीजें इजीली आप R&D में कर सकते हैं। तो खैर ये अभी बहुत टाइम है आपके पास इसको सीखने पढ़ने के लिए, अपने आइडियाज को बड़ा रखिए बट छोटी चीज़ों को भी आप कंसंट्रेट करें, क्योंकि जितनी छोटी चीज़ के ऊपर आप ज़्यादा वर्क कर सकते हैं इजिली, उतना बड़ी चीज़ के ऊपर वर्क करना मुश्किल होता है। सो अभी आप हर एक चीज़ समझ गए, जो पूरा मैंने स्ट्रक्चर समझाया था मैं फिर एक बार उसको बोल देता हूँ। सबसे पहले आप लोगों ने लिंक्स को पढ़ लिया, फिर आप लोगों ने दो लिंक्स को जोड़ा और जोड़ के आपने उसका एक काइनामेटिक पेयर बना दिया, फिर आपने काइनामेटिक सॉरी काइनेमेटिक पेयर्स को जोड़ के आपने उनकी काइनेमेटिक चेन बनाई, फिर आपने काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को फिक्स करके उससे मैकेनिज्म बना लिया। अब मैंने आपको बताया कि काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को आपने फिक्स किया तो मैकेनिज्म बन गया। तो बेटा हमारे पास मैकेनिकल में ये ऑप्शंस रहती है कि अगर काइनेमेटिक चेन में चार लिंक्स हैं तो मैं चार लिंक्स को डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे फिक्स करके डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म बना सकता हूँ। तो मैं अब उसी के कुछ एग्जाम्पल्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो यहाँ मैंने लिखा है फोर बार चेन मैकेनिज्म एंड इन्वर्जन्स। इन्वर्जन मीन्स जब आप डिफरेंट लिंक को जोड़ देते हैं, फिक्स कर देते हैं, तो डिफरेंट लिंक को फिक्स करने के बाद जो आपका मैकेनिज्म निकल के आता है उसको हम एक इन्वर्जन बोलते हैं। मान लीजिए आपने लिंक वन को फिक्स किया तो वन मैकेनिज्म बना, लिंक टू को फिक्स किया तो दूसरा मैकेनिज्म बना, तीसरे को फिक्स किया तो तीसरा मैकेनिज्म बना। तो जितने लिंक को उनको फिक्स करने से अगर डिफरेंट मैकेनिज्म्स आपके पास निकल के आ रहे हैं और वो सारे के सारे आपके काम के हैं तो वो हम बोलते हैं इन्वर्जन्स। सो हेयर आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द फोर बार चेन मैकेनिज्म एंड इट्स इन्वर्जन्स। सो ये चार इन्वर्जन्स के नाम मैंने लिखे हैं, मैं आपको इनके रनिंग मूवमेंट्स वगैरह दिखाता हूँ कैसे काम करते हैं। कपल्ड व्हील लोकोमोटिव इंजन, जैसे नाम से ही पता चलता है जो हमारा रेलवे का इंजन रहता है, ये उसके फ्रंट व्हील्स पे अगर आप लोगों ने कभी ध्यान से देखा हो तो दो व्हील्स आगे वाले व्हील्स के ऊपर लंबे लंबे लिंक्स जुड़े होते हैं जो उसकी मोशन को कंट्रोल करते हैं। देन वी हैव बीम इंजन, ये आपने नहीं देखा होगा बट हो सकता है गुजरात में कहीं, गुजरात में तो आई डोंट थिंक बट जहाँ बड़े बड़े तेल के कुएं रहते हैं, सऊदी में तो खैर ये बीम इंजन बहुत यूज़ होता है, बट स्टिल इस बीम इंजन के छोटे इशू को हम लोग अपने ट्यूबवेल के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, हैंडपम्प के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, वो भी वही काम करेगा ज़मीन से पानी निकालने का। देन पेंटोग्राफ, ये भी आपने देखा होगा आजकल जितनी भी इलेक्ट्रिक ट्रेन हैं, अगर आपने ट्रेन को आते देखा हो तो ट्रेन के इंजन के ऊपर एक अरेंजमेंट रहता है जो ऊपर तारों से जाके जुड़ता है, और ड्राइवर उसको जब चाहे तारों से जोड़ सकता है और जब उसको इलेक्ट्रिकल सप्लाई नहीं चाहिए तो वो उसको डाउन कर सकता है, तो वो पेंटोग्राफ रहता है। ये स्ट्रेट लाइन मैकेनिज्म है। देन वॉट मैकेनिज्म भी मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूँ, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं जो 2D में कम समझ में आती हैं, थोड़ा सा 3D में इनको समझना जो है ना इजी रहता है। सो दैट्स व्हाई आई कवर्ड, बिकॉज क्योंकि आप पढ़ तो सब चुके हैं बट आई ट्राइड इट अ डिफरेंट वे कि मैं आपको थोड़ा सा इसका 3D व्यू दिखा पाऊँ जिससे आप समझ पाएँ। तो दिस इज फर्स्ट इन्वर्जन ऑफ फोर बार विच इज़ कॉल्ड कपल्ड व्हील्स ऑफ लोकोमोटिव। सो इसमें देखिए आपको चार, एक ये पीछे वाला व्हील, ये पीछे वाली लिंक है जो बिल्कुल फिक्स है, फिर ये दो व्हील्स आपको दिख रहे हैं, इनको हम एक ही लिंक कंसीडर कर सकते हैं, और ये पोर्शन जो इसके साथ पिनअप है या ये पोर्शन जो इसके साथ पिनअप है, जो बेसिकली डायग्राम में बी पोर्शन या सी पोर्शन है, इसको हम बोलते हैं क्रैंक। क्रैंक के साथ जो ये एक लिंक है आपका कनेक्टिंग रॉड, तो इसमें भी चार लिंक है। तो अब इसमें क्या है कि मान लीजिए इसमें आपके पावर जनरेट हो रही है, इसमें पावर जनरेट होके जो अगले वाले व्हील में जा रही है, और अगर अगले में पावर जनरेट हो रही है तो वो पिछले वाले में ट्रांसफ़र कर रहा है अपनी मोशन को।
तो वो डिपेंड करता है कि आपका इंजन किसके साथ कपल्ड है। इंजन जहाँ कपल्ड होगा तो वहाँ से, तो इस तरह से हम लोग कपल्ड व्हील्स को देखते हैं कि ये मोशन कैसे क्रिएट करते हैं। तो ये फोर बार चेन का बेस्ट एग्जांपल है। सेकंड मैंने आपको इसमें दिखाया है बीम इंजन, देखिए ये है बीम इंजन। यहाँ भी एक रोटेटिंग एलिमेंट है, क्रैंक है, कनेक्टिंग रॉड है, कनेक्टिंग रॉड के साथ फिर ये एडिशनल अरेंजमेंट्स हैं। अदरवाइज तो हमारा फोर बार यहाँ फिक्स, एक ये दो ये तीसरा जो रोटेट कर रहा है क्रैंक, और चौथा, फोर बार में फोर यहीं ख़त्म हो जाते हैं। बट स्टिल हम लोग इसकी एक्सटेंडेड पोर्शन, हमने एक लिंक को लंबा कर दिया, एक्सटेंड कर दिया, और उसके लास्ट में हम लोग पिस्टन और ये सिलेंडर अरेंजमेंट दे देते हैं। इफ़ इट कुड बी योर हैंड पम्प, तो आप देखिए कि आप इसको ऑन कर दीजिए तो ऑटोमेटिकली हैंड पंप से पानी आ जाएगा। आपको हैंड पंप पे मैनुअल एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा, दैट इज़ द वर्क ऑफ ए मशीन, जहाँ हमारे हम मैनुअल एफर्ट्स को रिड्यूस कर पाएँ। तो ये हैंड पंप पानी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आप इसको सी लेवल पे यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको ऑयल निकालने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये एक सिस्टम है जिसको हम लोग बोलते हैं बीम इंजन। और भी देखिए, मिसाल राजस्थान में कुछ जगह पे उन्होंने क्या किया है कि इस सिलेंडर की जगह इसको एक, आप यूँ ले लीजिए कि ये हैवी एलिमेंट है जो प्रेशर से नीचे आता है, तो मसाला कूटने के काम भी इसको यूज़ किया जाता है। सो आप देखिए एक इंजीनियर जो है इन सिंपल मैकेनिज्म्स के आगे मशीन्स को कैसे कन्वर्ट करता है, वो डिपेंड करता है कि आप तो किस एरिया में रहते हैं और वहाँ की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। बट जो बेसिक चीज़ें हैं वो ऐसा ही रहती हैं, कनेक्टिंग रॉड वही रहती है, क्रैक शाफ्ट वही रहती है, जो वन रोटेटिंग एलिमेंट होगा, कोई रेसिप्रोकेटिंग एलिमेंट्स होगा। तो ये एलिमेंट्स की अगर आपको समझ है तो आप अपने घर पे भी इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करने के लिए कुछ ना कुछ बना सकते हैं। सो दिस इज़ अवर बीम इंजन। देन नेक्स्ट आई विल शो यू, दिस इज कॉल्ड पेंटोग्राफ। यहाँ मैंने जो पेंटोग्राफ का यूज़ दिखाया है वो थोड़ा डिफरेंट है जो मैं आपको बता रहा था, वो भी पेंटोग्राफ का ही एक यूज़ है। बेसिकली क्या है, हमें करना क्या है उसमें, अगर आप इस वाले पोर्शन को फोर्स कर रहे हैं, मीन्स दिस पोर्शन, ई पोर्शन को आप फोर्स कर रहे हैं और आपको एम पे रिजल्ट मिल रहे हैं, तो जो मोशन आप ई को देंगे वही मोशन आप एम को देंगे। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि इसको मैं पेंटोग्राफ को यूज़ कर रहा हूँ। ये बेसिकली सिविल वाले इसको यूज़ करते हैं, वो एक छोटी चीज़ को बड़ी चीज़ में कन्वर्ट करना है। मान लीजिए आप, आपके पास इंडिया का छोटा मैप है और उस छोटे मैप को आप अपने पूरे घर में ड्रॉ करना चाहते हैं, कोई आपके पास स्क्वायर एरिया है, तो आप क्या कीजिएगा कि ई पोर्शन को आप छोटे मैप के ऊपर ड्रॉ करते रहिए, तो ऑटोमेटिकली जो आपका एम पोर्शन है वो आपको पूरे घर में, पूरे कमरे में उसके ऊपर ड्राइंग करने में इजी कर देगा। सो ये रहता है पेंटोग्राफ। बट फिर इसमें सिर्फ चार ही लिंक्स हैं, हाँ कि हम लोगों ने क्या किया है कि इन लिंक्स को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया है, तो डिफरेंट डिफरेंट लिंक को डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से फिक्स करने से हम लोग आज तक की मोशंस ले सकते हैं। ये देखिए मैं अब आपको वॉट मैकेनिज्म बताता हूँ। ये भी स्ट्रेट लाइन मैकेनिज्म है। यहाँ पे मैंने क्या किया, एक दो तीन और एक फिक्स लिंक, चार लिंक्स हैं, चार कलर्स में आपको दिखाई दे रहे हैं, और यहाँ सेंटर के ऊपर है स्ट्रेट लाइन मैकेनिज्म। ये इसको कहाँ यूज़ करते हैं, देखिए आपके जो बॉयलर्स रहते हैं ना, बॉयलर्स के ऊपर प्रेशर गेजेस रहती हैं, सो बॉयलर के प्रेशर को नापना है। अब तो आ गया इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, बट स्टिल देयर आर थिंग जो आपको ये बताते हैं कि वो प्रेशर कितने टाइम में कितना था। तो आप लोग क्या करते हैं कि ये अरेंजमेंट आप बॉयलर के साथ लगा दीजिए, तो जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज़ होगा ये वाला पोर्शन अपवर्ड मूव करेगा, डाउनवर्ड मूव करेगा प्रेशर इंक्रीज़ के साथ। तो मान लीजिए 10 बजे प्रेशर कितना था और 10:15 पे प्रेशर कितना था, आपको इस तरह की स्टडी करके कुछ ग्राफ्स बनाने, तो वो तभी पॉसिबल हैं कि अगर आपके पास ये अरेंजमेंट है, ऑटोमेटिकली आप एक लाइन अरेंजमेंट सिस्टम अरेंज कर दीजिए, जैसे जैसे वो बढ़ेगा तो आपके ग्राफ की स्ट्रेट लाइन जो है वो आपके पास आती रहेगी। तो ये अरेंजमेंट्स वहाँ यूज़ करते हैं जहाँ बॉयलर्स होते हैं। तो ये अरेंजमेंट है, ये भी फोर बार का है। तो अलग तरह के लिंक्स को जोड़कर, अलग तरह के लिंक्स को फिक्स करके हम डिफरेंट डिफरेंट इन्वर्जन को फोर बार क्रिएट करते हैं। अब एक चीज़ है जो मैं आगे पढ़ाऊँगा, जो अभी आपने देखा इसमें, ये जो सभी लिंक्स थे ये, इसमें कोई भी स्लाइडिंग नहीं था, हमने सब टर्निंग पेयर्स लिए हैं, सब लोअर पेयर्स लिए हैं। अब मैं थोड़ा सा एग्जांपल डिफरेंट करूंगा, आप लोगों ने ये पढ़ा होगा, इसको हम बोलते हैं सिंगल स्लाइडर क्रैंक चेन मैकेनिज्म। सिंगल स्लाइडर क्रैंक चेन मैकेनिज्म मीन्स, अब इसका नाम ही सजेस्ट करता है कि इसमें एक स्लाइडर है, सिंगल स्लाइडर इज नाउ अवेलेबल। तो एक टर्निंग पेयर को ख़त्म करके हम लोगों ने उसकी जगह वन स्लाइडिंग पेयर कन्वर्ट कर दिया है। तो अब इसमें कितने होंगे, इसमें तीन टर्निंग पेयर हो जाएंगे और एक स्लाइडिंग पेयर हो जाएगा।
तो इस तरह का अरेंजमेंट अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं और उसके डिफरेंट डिफरेंट लिंक्स को आप फिक्स करते हैं तो क्या क्या चीज़ें आपको मिलती हैं। यू कैन गेट ए पेंडुलम पम्प, यू कैन गेट ए ऑक्सीलेटिंग सिलेंडर, यू कैन गेट ए क्रैंक एंड स्लॉटेड लीवर, यू कैन गेट ए विटवर्थ क्विक रिटर्न। ये देखिए मैं आपको इसका दिखाता हूँ कि क्या क्या बेनिफिट होने वाला है इससे हमें। तो फर्स्ट इन्वर्जन फॉर सिंगल स्लाइडर क्रैंक चेन मैकेनिज्म इज कॉल्ड पेंडुलम पम्प। तो यहाँ अब हमारे पास ये सिलेंडर और उसके अंदर एक स्लाइडर है, ठीक है। तो इस ये एक ही माना जाएगा, इसको आप दो मत कंसीडर कीजिएगा कि सर दो स्लाइडर है, इसमें एक ही स्लाइडर को कंसीडर करते हैं हम लोग कि दिस इज़ वन सिलेंडर, क्योंकि अदर वन इज़ फिक्स्ड वन। तो ये आपका रोटेटिंग एलिमेंट है जो रोटेट करेगा, ये आपकी क्रैंक है, जब ये रोटेट करेगा तो क्रैंक अप एंड डाउन की मूवमेंट क्रिएट करेगी। तो ये भी आप लोग ऑयल रिफाइनरीज में या घर में आपके जो पंप होते हैं उस पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हम लोग बोलते हैं पेंडुलम पंप, क्योंकि इसमें ये वाला पोर्शन जो है ये ऑक्सीलेट करता है रोटेट करने की बजाय, तो इसलिए इसको हम पेंडुलम बोल देते हैं, क्योंकि इसमें ऑक्सीलेशन की मूवमेंट रहती है। तो ये एक इन्वर्जन है। देन सेकेंड इज ओवर हेयर ऑक्सीलेटिंग सिलेंडर। अदरवाइज आपने सब जगह देखा होगा कि सिलेंडर जो है वो फिक्स होता है, बाकी सब चीज़ें ऑक्सीलेट करती हैं। यहाँ हमने सिलेंडर को फिक्स नहीं किया है, तो यहाँ पे सिलेंडर जो है अब आपका ऑक्सीलेट कर रहा है। सो वी हैव दिस फ्लाई व्हील, क्रैंक शाफ्ट, कनेक्टिंग रॉड और आपका पिस्टन, और पिस्टन की मूव के साथ सिलेंडर ऑक्सीलेट करता है। मैंने आपको शुरू में एक टेबल फैन दिखाया था, वो टेबल फैन जो है वो हर डायरेक्शन में कैसे मूव कर सकता है, उसके अंदर ये वाला अरेंजमेंट होता है। सो इसी हम लोग कैसे इसको कन्वर्ट करते हैं मशीन में, कि हमारा मैकेनिज्म क्या है, उसका क्या एंड फिक्स करना है, और जो आउटपुट मोशन आ रही है इसको हम लोग कैसे यूज़ करने वाले हैं। दिस इज द बेस्ट एग्जांपल, इसको अगर आप टेबल फैन में यूज़ करेंगे तो टेबल फैन दिस डायरेक्शन टू दिस डायरेक्शन ईजिली मूव करेगा। हालांकि उसमें इतने बड़े बड़े अरेंजमेंट्स नहीं होते, बट छोटा सा होता है। कुछ पार्ट हैं जो ये अंदर रोटेटिंग पार्ट हैं, ये इलेक्ट्रिकली मूव करते हैं, बट आगे जो मैकेनिज्म उसके अंदर लगाया जाता है जो पूरे फैन को इधर से उधर ऑक्सीलेट कराता है, दैट इज ओनली मैकेनिकल पार्ट। नेक्स्ट इन्वर्जन इज कॉल्ड क्रैंक एंड स्लॉटेड लीवर क्विक रिटर्न मोशन। आप लोगों के पास लैब में मशीन्स होंगी, सो ये अरेंजमेंट आपको वहाँ देखने को बड़े आसानी से मिल जाता है। कौन सी मशीन में मिलेगा आप बताइए। एक मशीन जिसमें रैम होती है ना, आप उसको शेपर मशीन बोलते हैं। तो आपकी शेपर मशीन में ये अरेंजमेंट आपको बड़ा इजीली देखने को मिलेगा। इसमें वी हैव दिस लीवर विद अस, इशू विद दिस, है ना, ये लीवर है, इसको हम लोगों ने यहाँ पे हिंज किया हुआ है। सी इट इज हिंज्ड ओवर हेयर, देन वन इज फिक्स अगेन ऑक्सीलेटिंग, जो क्रैंक है इसके अंदर ऊपर नीचे, इस लीवर स्लॉटेड लीवर में ऊपर से नीचे मूव करती है, जिसकी वजह से आपकी रैम जो है वो ईजिली आगे पीछे मूव करती है। इसमें हम लोग कई चीज़ों को कंसंट्रेट करते हैं। एक तो ये है, क्योंकि ये आपकी जो मशीन है ये फॉरवर्ड कटिंग टूल है, इसके जो टूल हैं वो आगे जाते हुए काटते हैं, तो हम लोगों को मैक्सिमम कटिंग टाइम देना पड़ता है कि जो मैक्सिमम कटिंग टाइम है वो आगे जाते हुए कटिंग करे और पीछे जो आइडियल पीरियड है उसको कम से कम। तो यहाँ देखिए आपको ये दो एंगल दिखाए हुए, तो अपर वन शोज यू द, ये दिस अपर वन शो यू द टाइम फॉर कटिंग, दिस शो यू द टाइम फॉर कमिंग बैक। तो ये एक मैकेनिज्म है जिसको हम बोलते हैं क्रैंक एंड स्लॉटेड लीवर। तो लीवर क्योंकि स्लॉटेड फॉर्म में है और क्रैंक उसके अंदर मूव कर सकती है, तो तभी इसका नाम दिया है क्रैंक एंड स्लॉटेड लीवर। इसी में एक और तरह का अरेंजमेंट है, ये भी आपकी शेपर मशीन में देखने को मिलेगा, दिस इज़ कॉल्ड विटवर्थ, ये क्विक रिटर्न भी बोलते हैं। इसमें भी वही प्रोसीजर हम लोग अप्लाई करते हैं, आगे जाना है तो मैक्सिमम टाइम देना है, पीछे आना है तो मिनिमम टाइम में वी शुड कम बैक। तो इसमें भी आपके पास एक स्लॉटेड लीवर है, बट जो क्रैंक है वो इस बार इस लीवर में मूव नहीं करती है, क्रैंक अपनी जगह फिक्स है, क्रैंक सीधी रैम के साथ कनेक्टेड की जाती है। तो उससे क्या हुआ कि इसकी पोजीशनिंग जो है थोड़ी सी डिफरेंट हो जाती है। तो इट हैज़ बीन क्रिएटेड बाय विटवर्थ, तो इट हैज़ बीन नेम एज ए विटवर्थ क्विक रिटर्न मोशन। सो आपके पास ये इजीली देखने को मिलेगा जब आप अपनी शेपर मशीन की साइड को ओपन करके देखेंगे। तो ये इन्वर्शन हैं जो सिंगल स्लाइडर क्रैंक चेन मैकेनिज्म में यूज़ होते हैं।
देन वी हैव एनदर। अगर मैं क्या करूंगा कि मैं डबल स्लाइडर्स क्रिएट कर देता हूं। अब मैंने क्या किया, जब पहले मेरे पास थे 4 बार चेन, मतलब चारों के चारों टर्निंग, फिर उसमें से मैंने एक को स्लाइडर बना दिया, वो सिंगल स्लाइडर हो गया। देन मैंने अब क्या किया कि दो को स्लाइडर बना दिया, तो अब मेरे पास दो टर्निंग पेयर रह जाते हैं और दो स्लाइडिंग पेयर आ जाते हैं। तो इस तरह से जो हमें मिलेगा, एक स्कॉच योक मिलता है, इलेक्ट्रिकल ट्रेमल मिलता है, देन ओल्ड हम कपलिंग मिलता है। इसको आप देखिए, ये स्कॉच योक। अब इनकी कोई भी एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हैं, इनको बाद में किसी भी मशीन में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। आप इसको, आप चाहें तो इसको आपके टू व्हीलर्स के सिलेंडर स्टम में अरेंजमेंट कर सकते हैं, तो इस तरह से मूवमेंट आएगी। वो डिपेंड करता है कि आप क्या डिज़ाइन करते हैं और किस काम में इसको यूज़ करते हैं। सो दिस इज़ कॉल्ड डबल स्लाइडर। सो नाउ वी हैव टू स्लाइडर, वन स्लाइडर इज़ हेयर एंड अनदर स्लाइडर इज़ इन बिटवीन द स्लॉटेड लीवर। वो स्लाइडर जो है बेसिकली क्रैंक है जो इस फ्लाई व्हील के साथ जुड़ी हुई है, और फ्लाई व्हील अपना रोटेट करे जा रहा है एक ही डायरेक्शन में, और क्रैंक अपने हिसाब से आगे पीछे एडजस्ट कर रही है इस लीवर में, और इस लीवर के साथ ये कनेक्टिंग रॉड के साथ आप लोगों ने पिस्टन को जोड़ा हुआ है। देखिए, अभी तक अभी मैं आपको एक चीज़ बता रहा था कि पिस्टन इज़ ए डिफरेंट एलिमेंट और कनेक्टिंग रॉड इज़ ए डिफरेंट एलिमेंट। यू सी, यहाँ मैंने क्या किया है, कनेक्टिंग रॉड और पिस्टन को फिक्स किया हुआ है आपस में। तो अब इसमें पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड ये मिल के पूरा एक एलिमेंट बना रहे हैं, एक लिंक बना रहे हैं। अदरवाइज हमने अभी तक पढ़ा था कि कनेक्टिंग रॉड डिफरेंट एलिमेंट होता है और वो अलग से घूमता है। तो यहाँ इसको, ये ब्यूटी है मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, डिज़ाइन की, हम लोग इसको कैसे अपने हिसाब से जोड़ के और उससे एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की मूवमेंट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। सो दिस इज़ योर स्कॉच योक मैकेनिज्म। नेक्स्ट वर्क इज इलेक्ट्रिकल ट्रेमल। एलिप्स, बड़े बड़े एलिप्स क्रिएट करने हो तो आप इस इलेक्ट्रिकल ट्रेमल मैकेनिज्म का यूज़ करते हैं। ये बहुत बड़े बड़े ग्राफिक डिज़ाइंस में इसको यूज़ करते हैं। तो इसमें देखिए, दो स्लाइडर हैं ये येलो कलर के, जो कॉन्टीन्यूसली रोटेशन के बाद 90 डिग्री पे मूव करते हैं बिना एक दूसरे को क्रॉस किए, है ना। कहीं भी इनके बीच में स्टैग्नेशन नहीं है, कहीं ये फंसते नहीं है, और ये इजीली एक दूसरे के साथ मूव करते हैं। और इनके साथ एक कनेक्टेड, ये कनेक्टिंग रॉड है जो लगातार मूव करके आपको एक इलेक्ट्रिकल, देखिए इस दूसरे डायग्राम में, इलेक्ट्रिकल, एक इलेक्ट्रिकल शेप में कन्वर्ट करती है। तो ये आपका इलेक्ट्रिकल ट्रेमल होता है। थर्ड टाइप इसमें हमने पढ़ी थी ओल्डहम कपलिंग। ये कपलिंग, एज इट नेम सजेस्ट, कपलिंग रहती है जो आपकी किसी भी दो शाफ्ट में जिनके एक्सिस सेम लाइन में नहीं है बट पैरेलल है ना। तो कोई दो ऐसी शाफ्ट जिनके एक्सिस पैरेलल हैं और आप उनके बीच में मोशन को ट्रांसफ़र करना चाहती हैं, तो वी नीड दिस कपलिंग। अगर आप इस ग्रीन पोर्शन पे थोड़ा सा ध्यान दें जो बीच में मूव कर रहा है, तो ये एक सर्कुलर पोर्शन है जिसके दोनों साइड हम लोगों ने स्लॉट्स कट किए हुए, और दोनों स्लॉट्स 90 डिग्री पे। तो एक 90 डिग्री वाला स्लॉट ऊपर वाले स्लाइडर में मूव करता है, दूसरी साइड वाला स्लॉट इधर वाले स्लाइडर में मूव करता है। तो एक साइड की मीन्स, लेट अस से कि आप रेड साइड से मोशन को येलो साइड में ट्रांसफर करना।
सर हाँ सर करिए ना। ओके ठीक है सर। ये उसमें क्या एक्सेप्ट करना पड़ता है, क्या करना पड़ता है यार ये पता है? मैं कर रहा हूँ। हेलो ब्रिजेश सर, ब्रिजेश सर, ब्रिजेश सर सर हाँ बोलिए सर। सर रीकनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, वो नेट इश्यू की वजह से कुछ डिस्कनेक्ट हो गया था। हो गए देखिए। हाँ हाँ वापिस आ गए सर। कंटिन्यू आ गया। हाँ सर आ गए, आप कंटिन्यू करिए। हाँ ठीक है, जस्ट वेट। हाँ सर हाँ हाँ जस्ट वेट, जस्ट होल्ड ऑन। कोई बात नहीं सर आप कंटिन्यू। जी सर यहीं पे थे। सो आई थिंक ना, यस सर यस सर, ये हो गया था। कहाँ तक कवर हो गया था अमित सर? ये हो गया था और आगे चलिए ना। हेलो नेक्स्ट सर, नेक्स्ट स्लाइड पे चलिए। कहाँ तक कवर हो गया था अगर आपको याद हो तो? ये हो गया था, ये हो गया था सर, आगे बढ़िए ना। चलिए फिर हम लोग इससे आगे का चलते हैं। ये ओल्डहम कपलिंग आई थिंक नहीं हो पाया होगा। हाँ ओल्डहम कपलिंग बाकी है सर। और दिस रूबेलर इक्वेशन, दिस वन डबल। हाँ सर यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से बस फिर यही, यहीं से एक बार मुझे शुरू करना है। हाँ सर हाँ सर, सर। तो ओल्डहम कपलिंग बाकी नहीं, है सर यहाँ से बाकी है गर्बलर्स रूल। ये बाकी है, ये बाकी है, ये बाकी है सर, ये बाकी है। हाँ सर यहाँ से स्टार्ट कर दीजिए ना। ठीक। सो ये डबल स्लाइडर क्रैंक चेन का एक और, अच्छा ग्रेबलर से यहीं से ये वाला जो स्लाइड अभी आप प्रेजेंट कर रहे हैं, हाँ इसको करना है ना अभी। हाँ जी स्लाइडर हाँ को करना है। चलिए मैं दोबारा करा देता हूँ। सो ये ओल्डहम कपलिंग बेसिकली वी यूज दिस कपलिंग। हाँ इसको कर रहे हो? हाँ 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 ठीक है। सो दिस इज ओल्डहम कपलिंग बेसिकली यूज टू ज्वाइन द टू शाफ्ट विच आर नॉट इन लाइन बट पैरेलल। सो यहाँ एक रेड शाफ्ट आप देख रहे हैं, एक येलो शाफ्ट देख रहे हैं। आपको रेड शाफ्ट से येलो शाफ्ट के बीच में अपना मोशन को ट्रांसफर करना है, तो ये ओल्डहम कपलिंग हम लोग तब यूज करते हैं। इसमें कपलिंग देखिए, दिस ग्रीन कलर इज कॉल्ड कपलिंग। तो ये एक स्टार प्रोजेक्ट है जिसके एक साइड पे आप और 90 साइड पे, दोनों साइड आप सॉकेट्स क्रिएट करते हैं, और जो आप प्रोजेक्शन क्रिएट करते हैं वो रेड के 90 डिग्री के और येलो के 90 डिग्री के अंदर बीइंग ए स्लाइडर मूव करते हैं अप एंड डाउन, और लगातार मूव करने की वजह से जो मोशन है रेड की वो येलो में कन्वर्ट करते हैं। सो दीज आर द मैकेनिज्म्स बेसिकली एंड देयर इन्वर्जन्स। सो लेट अस गो टू दिस अनदर स्लाइड विच इज अनदर पार्ट। देखिए अब इसमें हम लोगों को क्या करना है, मैं अभी तक आप लोगों को जो बताया कि आपके जो लिंक्स हैं, लिंक के बाद जो आप काइनेमेटिक चेन बनाते हैं, उसके बाद जो आप पेयर्स बनाते हैं और चेन बनाते हैं और मैकेनिज्म बनाते हैं, उनमें एक स्पेसिफिक मोशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। हम लोगों ने इसको थ्रू आउट स्टडी किया है, तो वो स्पेसिफिक मोशन या पर्टिकुलर डायरेक्शन ऑफ मोशन उसको अंडरस्टैंड करने के लिए कि जो हमने मैकेनिज्म बनाया है तो क्या वो पर्टिकुलर मोशन दे पाएगा कि नहीं दे पाएगा, वी नीड दिस क्विवेलेंस इक्वेशन। इसमें एक फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला ड्राइव किया हम लोगों ने 3 × (n-1) - 2l - h। तो मैंने आपसे शुरू में कहा मोशन हमें फाइंड आउट करनी है, डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइंड आउट करनी है। सो किसी भी एक लिंक की अगर हम स्पेस में डिग्री ऑफ फ्रीडम को कंसीडर करें तो वो आती है 6। दैट मीन्स अगर x y z डायरेक्शन में हम देखेंगे तो एक लिंक
एक्स डायरेक्शन की तरफ जा सकता है, वाई की तरफ जा सकता है, जेड की तरफ जा सकता है, ये होगी तीन मोशन। और उस लिंक को अगर आप एक्स पे रोटेट करें, वाई पे रोटेट करें और जेड पे रोटेट करें तो तीन और लिंक, तीन और मोशंस आती हैं, तो टोटल मोशंस होती हैं सिक्स। बट स्पेस में ऐसे लिंक का जिसको आपने कहीं फिक्स नहीं किया तो हमारे किसी काम का नहीं है। तो हम लोग क्या करते हैं कि जब लिंक को एक साइड को फिक्स करते हैं तो उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम जो रह जाती है फाइव। सो बेस्ड ऑन दैट क्राइटेरिया हम लोगों ने ग्रुबेलर्स इक्वेशन ड्राइव की है। इसमें आप देखिए थ्री प्लस टू प्लस वन, देयर आर फाइव कंस्ट्रेंट्स जिनको आप स्टडी कर सकते हैं। थ्री एन माइनस वन, एन शो यू द नंबर ऑफ लिंक्स जिसको मैंने एन टू प्लस एन थ्री में कन्वर्ट किया है। एन टू हो गए आपके बाइनरी लिंक्स, एन थ्री हो गए आपके टर्नरी लिंक्स, प्लस के बाद डॉट डॉट मीन्स आप क्वार्टरनरी लिंक्स हैं। तो आप, आपको कितने लिंक्स उसमें दिए हुए हैं उसके हिसाब से आप एन को कैलकुलेट कर सकते हैं। एल शोज द नंबर ऑफ लोअर पेयर, मैंने आपको बताया था हर वो पेयर जिसके बीच में सरफेस कॉन्टैक्ट है, जितने भी हमारे टर्निंग पेयर हैं, स्लाइडिंग पेयर हैं, दे ऑल आर लोअर पेयर। देन देयर इज अनदर टर्म कॉल्ड एच, एच इज द नंबर ऑफ हायर पेयर, दैट मीन्स अगर उसमें कैम्स और है। तो मैं सबको एक एक एग्जाम्पल आपको यहाँ देने की कोशिश करता हूँ। सो सी, दिस इज एग्जाम्पल ऑफ हाउ टू डिटरमाइन डिग्री ऑफ फ्रीडम ऑफ ए प्लानर मैकेनिज्म। मैंने इसमें क्या किया है कि चार एक फिक्स लिंक को कंसिडर करें, तो वी हैव टोटल फोर लिंक्स ओवर हेयर। तो मैं इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइंड आउट करना चाहता हूँ। ये सबसे सिंपल एग्जाम्पल है। तो मैं क्या देखता हूँ कि इसमें चार बाइनरी लिंक्स हैं। बाइनरी लिंक्स का मतलब आपको मालूम है वो लिंक्स जो दो जगह से जुड़े होते हैं। तो कोई भी लिंक आप कंसिडर कर लें, लिंक नंबर वन ले लें, लिंक टू ले लें, लिंक थ्री ले लें, लिंक फोर ले लें, तो ये लिंक्स आपके दो जगह से जुड़े हुए हैं आपस में, तो इनको सब बाइनरी लिंक्स बोलते हैं। सो हाउ मैनी लिंक्स आर देयर, देयर आर फोर बाइनरी लिंक्स, राइट। और हाउ मैनी लोअर पेयर्स आर देयर, लिंक सिंगल कंसिडर करना है, पेयर में आपको दो लिंक्स को कंसिडर करना है। तो सभी टर्निंग पेयर्स हैं, कहीं कुछ स्लाइड वाइड नहीं हो रहा है। सो ऑल लिंक्स आर अवर टर्निंग पेयर, सो दे आर फोर लोअर पेयर्स। अब इसमें लोअर पेयर्स हैं, सरफेस टू सरफेस कॉन्टेक्ट हो रहा है, तो इसका मतलब कहीं भी कोई हायर पेयर नहीं है, तो एच की वैल्यू जीरो। अगर हम ये सारी वैल्यूज इस इक्वेशन में पुट करते हैं तो वी फाइंड दैट डिग्री ऑफ फ्रीडम फॉर दिस पर्टिकुलर मैकेनिज्म इज वन। सो दिस इज हाउ वी अंडरस्टैंड कि अब ये मैकेनिज्म सिर्फ एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में काम करेगा, और अब हमें देखना है कि इससे हम लोग क्या आउटपुट ले सकते हैं एज ए मशीन। अब मैं इससे कोई आपका रेसिप्रोकेटिंग इंजन भी बना सकता हूँ, मैं आपसे इसका पंप भी बना सकता हूँ। तो जितने भी इसके इन्वर्जन्स हैं वो मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है कि इसने एक ही डायरेक्शन से हम लोगों को आउटपुट देना है, तो उस एक डायरेक्शन को मैं कंसिडर कर सकता हूँ। आई विल टेक नेक्स्ट एग्जाम्पल, मोर हेल्पफुल टू अंडरस्टैंड लाइक दिस। सी, नाउ आई हैव इंक्रीज द नंबर ऑफ लिंक्स टू फाइव। तो अब क्या किया, एक लिंक ऐड कर दिया तो नंबर ऑफ लिंक्स हो गए पांच। बट सारे के सारे बाइनरी हैं, आप देख लीजिए, ये दो जगह जहां से जुड़ रहा है एक लिंक, तो उसको बाइनरी बोलते हैं। एक चीज और इस तरह के न्यूमेरिकल्स में याद रखनी है कि जितने भी ऐसे आपको दिखे जिनको हम लोग फिक्स बोलते हैं, मैंने क्या किया, आप देखो लिंक एक वन यहाँ दिख रहा है, एक दूसरी जगह दिख रहा है, दो अलग अलग जगह है, तो ये दो लिंक कंसिडर नहीं होंगे बेटा, ये एक ही लिंक है। फिक्स लिंक अगर छह जगह भी अगर आपने जोड़ा होगा ना, तो वो छह लिंक नहीं होंगे, वो एक ही लिंक होगा, उसको लिंक वन ही कंसिडर करेंगे, या लिंक टू या लिंक थ्री, जो भी आप उसको नंबर देना चाहें, दैट डिपेंड्स अपॉन यू। तो वो लिंक चार जगह भी जुड़ा हो सकता है, पाँच जगह भी जुड़ा हो सकता है, बट उसको वन ही करेंगे अगर वो फिक्स है। तो ये एक जगह जुड़ा है, तो ये दो जगह जुड़ा है, तो इसको बाइनरी बोल दिया। सारे के सारे दो दो जगह जुड़े हैं, तो बाइनरी लिंक की वैल्यू आ गई फाइव। अब हायर पेयर कोई नहीं है क्योंकि सब टर्निंग पेयर हैं, सब सरफेस टू सरफेस कॉन्टेक्ट में है, तो एच की वैल्यू आ जाती है जीरो। तो यहाँ आप देखिए दो, दैट मीन्स आपको दो लिंक्स को मूव करना है एक स्पेसिफिक मूवमेंट लेने के लिए, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड डिग्री ऑफ फ्रीडम एज ए टू। पिछले केस में आपको एक ही लिंक को मूव करना था तो डिग्री ऑफ फ्रीडम वन थी, इस केस में आपको दो टू आ जाती है।
अभी थोड़ा फर्दर वाला एग्जांपल लेते हैं जिसमें आप थोड़ा सा चीज़ें डिफरेंट वे में देखेंगे। इक्वेशन रिमेन सेम, 3n-1-2l-h। यहाँ मैंने क्या किया है, आप ये ट्राइंगल देख रहे हैं जिसमें हैश्ड हैं, ये टर्नरी लिंक्स हैं। मैंने आपको बताया था टर्नरी लिंक्स तीन जगह जुड़ सकते हैं। तो आप देखिए, अब आपके पास चार बाइनरी हो गए, चार सिंगल लाइनें आपको दिख रही हैं, लिंक नंबर 2, लिंक नंबर 4, लिंक नंबर 5 एंड लिंक नंबर 6। ये चार बाइनरी हैं, दो टर्नरी हैं, लिंक नंबर 3 एंड लिंक नंबर 1 इज टर्नरी। और टर्नरी को आप लोगों ने, एक टर्नरी को आप लोगों ने फिक्स किया हुआ है। तो टोटल नंबर आपको पता है, एन की वैल्यू निकाली, n2+n3, तो इट विल बिकम 6। नाउ वी विल कम टू द पेयर, पेयर इज 7। अब आप देखिए पेयर कैसे 7 बन रहे हैं, 1 एंड 2 का एक पेयर, 2 एंड 3 का एक पेयर, 3 एंड 4 का एक पेयर, 4 एंड 1 का एक पेयर, देन 4 एंड 5 का एक पेयर, 5 एंड 6 का एक पेयर, एंड 6 एंड 1 का एक पेयर। सो देर आर टोटल 7 पेयर। तो आपके पास एल की वैल्यू आ जाती है 7। स्टिल देर इज नो हायर पेयर, ये सब के सब लोअर पेयर हैं क्योंकि ये टर्न कर रहे हैं। तो आप इनकी वैल्यूज पुट करें तो आपको आता है 1। तो आप इसमें से मान लीजिए 6 को रोटेट करते हैं और बाकी सबको उसके अकॉर्डिंगली मूव करने देते हैं, तो आपको डिजायर्ड रिजल्ट्स मिल जाएंगे। तो यू विल गेट डिग्री ऑफ फ्रीडम ओवर हेयर इज 1। एंड हेयर कम्स द अनदर लिंक जिसको मैं बोलता हूँ क्वार्टरनरी लिंक। अभी तक मैंने हायर पेयर का कोई एग्जाम्पल नहीं लिया, लास्ट में लूंगा, सो दैट आप उस टाइम उसको रिकॉग्नाइज कर पाए कि यस इट इज हायर पेयर। मैंने क्या किया है कि एक क्वार्टरनरी लिंक ले लिया है, बीच में उसके साथ चार लिंक है, अगर आप इसको कैलकुलेट कर पाए तो इसमें नंबर जो है हमारे पास टोटल 11 है, और उन नंबर 11 से जो हमारे लोअर पेयर्स बन रहे हैं वो 50 बन रहे हैं। जब आप इसको इक्वेशन में पुट करेंगे तो हेयर कम्स द वैल्यू 0। सो बड़ी अमेजिंग चीज़ है कि 0, और फिर ये मैकेनिज्म है, सो डियर फ्रेंड्स, जहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम 0 आ जाए तो उसको हम मैकेनिज्म नहीं बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं स्ट्रक्चर। न्यूमेरिकल करते हुए कभी कभी ऐसा भी होगा कि आप लोगों के पास कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम -1। सो ऐसा भी कोई मैकेनिज्म हो सकता है कि जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम -1 हो। आप लोग सोचिए ऐसा कुछ कंस्ट्रक्शन हम कर सकते हैं जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम मीन्स उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या हुई, माइनस माइनस का क्या मतलब है। तो ऐसी चीज़ों को जिनकी डिग्री ऑफ फ्रीडम -1 होती है बेटा, हम उनको बोलते हैं सुपर स्ट्रक्चर। आप लोगों ने सब कभी सुबह उठो तो आप देखते हैं आपके घर के पास एक मकड़ी का जाला है। सो मकड़ी का जाला बेसिकली एक सुपर स्ट्रक्चर है जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर आप एबल कर पाएँ, अपने आप को उस लेवल तक स्टडी कर पाएँ तो फाइंड आउट करेंगे तो उसकी डिग्री फ्रीडम -1, -2, -3 आती है, कभी भी 0 या पॉजिटिव नहीं आती। अब सुपर स्ट्रक्चर्स की खासियत क्या है कि हम लोग उससे मशीन्स नहीं बना सकते हैं, बट हम उनसे घरों घर बना सकते हैं, हम उनसे बिल्डिंग्स बना सकते हैं। आपको याद हो अमेरिका में एक हादसा हुआ था जिसमें उसके टावर्स दोनों गिरा दिए गए थे, उसके बाद से ये सुपर स्ट्रक्चर्स के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च किया उन्होंने। अब वो जो टावर्स बना रहे हैं उनकी खासियत क्या है कि टावर के किसी एक सिरे पे भी अगर जहाज से या किसी भी चीज़ से अटैक करके हम उसको ख़राब कर देते हैं तो पूरा का पावर टावर डिस्ट्रॉय नहीं होगा, पूरा बाकी पावर जो है वो अपने आप को मैनेज कर पाएगा। मकड़ी के जाले में भी यही खासियत रहती है कि अगर मकड़ी के जाले के एक साइड को आप तोड़ दें तो बाकी की 6-7 साइड जितनी साइड्स होती हैं वो उस एक साइड के फोर को कवर कर लेती हैं। तो ये एग्जांपल्स रहते हैं सुपर स्ट्रक्चर के, कभी मौका मिले तो आप उसको स्टडी करिए और कंसीडर करिए। तो मैं यहाँ चलता हूँ अगली स्लाइड पे। हेयर माय नेक्स्ट स्लाइड। नाउ माय डियर फ्रेंड, हेयर यू गेट ए वैल्यू ऑफ एच इज इक्वल टू 1। बट यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ तो चार लिंक ही नहीं है, जबकि मैंने आपको बताया कि काइनेमेटिक चेन बनाने के लिए मिनिमम चार लिंक होने चाहिए। सो यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ है, उसको आप रिवाइव कर लें कि अगर आपके लिंक्स में एक हायर पेयर है तो 3 लिंक से भी आप मोशन क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने हायर पेयर दिया है, एक लिंक नंबर 3 है जो एक कैम है, एक लिंक नंबर 2 है जो एक फॉलोअर है, और एक लिंक नंबर 1 है जो एक एंड है 6-1। फिक्स होना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे जैसे आपका लिंक 3 घूमेगा, आप देखिए लिंक 3 सेंटर से नहीं बांधा हुआ है, लिंक 3 को जो सपोर्ट दिया हुआ है वो इसेंट्रिक है, मीन सेंटर से कहीं थोड़ा दूर डाला हुआ है। यही कैम की ब्यूटी है, कैम कभी भी उसके एक्सिस पे नहीं रोटेट करती है, कैम इसेंट्रिक होती है, कैम के एक्सिस से दूर उसको रोटेट कराया जाता है, उसका सेंटर पॉइंट अलग रहता है।
सो दैट के जब वो रोटेट करे तो फॉलोअर अप एंड डाउन या ऑक्सीलेशन की मूवमेंट कर पाए। मैं अगली स्लाइड्स में थोड़ा बहुत आपको कैम का भी एग्जांपल दिए चलूंगा, सो दैट के आपको हाई अफेयर्स भी क्लियर हो जाए, आपको पता लगे कि कैम किस तरह से वर्क करती है। तो यहाँ नंबर ऑफ लिंक्स 3 हैं, देन उनके जो पेयर्स बन रहे हैं 2 हैं, और एक पेयर बन रहा है हाई अफेयर। जब आप वैल्यू पुट करते हैं तो आपको पता लगता है कि इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 है। तो एक कैम को रोटेट करके फॉलोअर को आप सिर्फ पर्टिकुलर एक डायरेक्शन में ही मूव कर पाएंगे, तो दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड डिग्री ऑफ फ्रीडम 1। तो लेट अस मूव टू अवर नेक्स्ट टॉपिक। थोड़ा रिवीजन है, थोड़ा इसको मैं जल्दी जल्दी करवाता हूँ, आप लोग का टाइम भी हो गया है शायद। सो हियर इट इज कैम एंड फॉलोअर। दिस ब्लू पार्ट एज आई टोल्ड यू कि इसका सेंटर एक अलग तरह से क्रिएट करते हैं। जैसे इसका सेंटर आप देखें, इसके सेंटर में इस साइड में आपका रेडियस ज़्यादा है और इस साइड में रेडियस कम है। ये इसीलिए करते हैं कि इसकी जो मोशन है उसकी वजह से फॉलोअर की मोशन को हम लोग क्रिएट कर पाएँ। तो जैसे जैसे ये मूव करता है, जो अपर रेडियस वाला पोर्शन आता है तो फॉलोअर ऊपर चला जाता है, जब लोअर रेडियस वाला पोर्शन आता है तो फॉलोअर जो है वो नीचे आ जाता है। अब फॉलोअर के लिए एक पर्टिकुलर डायरेक्शन ही है जिसमें वो मूव करता है। तो ये दो तरह की कैंस मैंने आपको दिखाई हुई है, यहाँ देखेंगे। सो कैम एंड फॉलोअर, इसका कंसेप्ट क्या है? कैम इज ए रोटेटिंग मशीन एलिमेंट विच गिव्स रेसिप्रोकेटिंग और ऑक्सीडेटिंग मोशन टू अनदर एलिमेंट। तो यहाँ पे दो एलिमेंट हैं, वन एलिमेंट इज कॉल्ड कैम एंड सेकेंड एलिमेंट इज कॉल्ड फॉलो। सो दोनों लिंक्स हैं, दोनों लिंक्स को जब हमने जोड़ा है तो उन दोनों के बीच में जो ज्वाइनिंग कंसेप्ट है उसको हम बोलते हैं लाइन कंसेप्ट, या फॉलोअर बिल्कुल कैम के ऊपर हल्के से टच किया होता है तो उसको बोलते हैं पॉइंट कंसेप्ट। दैट इज वाई जो ये पेयर क्रिएट करते हैं उस पेयर को हम बोलते हैं हायर पेयर, और इनके बीच में जो कॉन्टैक्ट है उसको एक्सटर्नल फोर्स से हम लोग अप्लाई करते हैं, उसकी ज़रूरत पड़ती है तभी हम लोग स्प्रिंग्स को यूज़ करते हैं। दैट वाई दे कैन क्रिएट ए अनक्लोज, हमने पढ़े थे क्लोज एंड अनक्लोज दो टाइप के लिंक्स ना, तो दो टाइप के सिस्टम में जो क्लोज्ड पेयर हैं ये उसमें कन्वर्ट होते हैं। थोड़ा थोड़ा आगे चलेंगे तो आपको इसके बारे में थोड़ा और एक्सप्लेन होगा। यहाँ देखिए मैं आपको टाइप्स ऑफ कैम भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये आपका कैम एंड फॉलोअर का अरेंजमेंट है। कैम नीचे रोटेट करती है और जब उसका अपर प्रोफाइल आता है तो फॉलोअर ऊपर मूव करता है, अदरवाइज वो या तो स्टेबल रहता है या डाउनवर्ड जाता है। सो इन ए रेडियल कैम द वर्किंग सरफेस ऑफ द कैम इज डिजाइन सच दैट फॉलोअर मूव्स इन ए प्लेन परपेंडिकुलर टू द एक्सिस ऑफ द कैम। सो इसमें हम लोग रेडियल कैम को इस तरह से डिजाइन करते हैं कि जो आपका फॉलोअर है, फॉलोअर मूव कर रहा है अप एंड डाउन और एक्सिस ऑफ कैम जो है उसके 90 डिग्री पे। तो कैम के एक्सिस के 90 डिग्री पे अगर आपका फॉलोअर रोटेट कर रहा है तो हम लोग उसको बोलते हैं रेडियल कैम। अनदर टाइप ऑफ कैम इज कॉल्ड सिलेंड्रिकल कैम। अगर आपका फॉलोअर कैम के एक्सिस के पैरेलल ही मूव कर रहा है तो उसको हम बोलते हैं सिलेंड्रिकल कैम। तो दीज टू टाइप्स ऑफ कैम्स आर अवेलेबल। नेक्स्ट टाइप ऑफ कैम इज कॉल्ड वेज कैम। इसमें क्या हम लोग कैम को मूव करते हैं कि हम लोग कैम को क्लोज में नहीं रखते हैं, कैम को ओपन प्रोफाइल करते हैं। ये कैम का प्रोफाइल है जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, जो ये मोशन है ये और ये इस तरह की, ये कैम का प्रोफाइल है बेसिकली, और उसके ऊपर सिर्फ फॉलोअर को रखा हुआ है, वो प्रोफाइल आगे पीछे घूम रहा है और उसी की वजह से हम लोग इसको वेज कैम भी बोलते हैं, हम लोग इसको एज कैम भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें अंदर कुछ नहीं है, सिर्फ एक प्रोफाइल है जिसके ऊपर फॉलोअर को रोटेट करना है। अभी डिफरेंट टाइप्स ऑफ फॉलोअर्स भी अवेलेबल हैं, जैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैम्स हैं, फॉलोअर्स भी कई तरह के हैं। तो पहले उनको हम लोग स्पेसिफाई करते हैं उसकी शेप के बेस पे। ये जो शेप मैं आपको दिखा रहा हूँ ये नाइफ एज फॉलोअर की शेप है। इसमें शेप जो है फॉलोअर की जो शेप है इट इज लाइक नाइफ एज, बिल्कुल एक एज है जो कैम के ऊपर टिका हुआ है और उसी एज के ऊपर मूव करते रहना है। उसको जैसे जैसे कैम आगे पीछे घूमेगी तो फॉलोअर आपका रोटेट करता रहेगा। बट ये वाला सिस्टम आपकी यूज़ में नहीं आता है क्योंकि इसमें वियर एंड टियर ज़्यादा रहते हैं, तो एज जो है वो जल्दी टर्न आउट हो जाता है और बार बार रिप्लेसमेंट करना पड़ता है, तो ये ज़्यादा यूज़ नहीं आता। बट स्टिल इट इज़ ए पार्ट ऑफ आवर स्टडी। ये पोर्शन है जो ज़्यादा यूज़ आता है। इसमें अगर आप फॉलोअर देखेंगे तो फॉलोअर है रोलर,
तो रोलर जो एक लाइन कॉन्टेक्ट के साथ इस पूरी कैम के ऊपर जुड़ा हुआ है। इसी तरह से थर्ड आता है फ्लैट फेस। तो फ्लैट फेस मीन्स जहाँ पहले रोलर था अब हम लोगों ने एक फ्लैट फेस में उसको कन्वर्ट कर दिया है और कैम मूव करती रहेगी। फ्लैट फेस उसकी तरफ सिर्फ पॉइंट कॉन्टेक्ट में अप एंड डाउन मूवमेंट्स करता रहेगा। तो इसमें हम मशरूम भी ला सकते हैं और फ्लैट फेस भी कर सकते हैं। अगर फ्लैट फेस के नीचे थोड़ा सा स्फेरिकल टच दे देंगे तो मशरूम हो जाएगा। दैट डिपेंड्स अपॉन अवर कि हमारा डिजाइन क्या है और हमने उसको कहाँ यूज़ करना है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये कैम अगर आप लोगों ने गाड़ियों में कहीं पड़ा होगा तो उसमें लिखा होता है ट्विन कैम 16 है ना, ट्विन कैम सिलेंडर मीन्स दो कैम एट ए टाइम ऑपरेट करती हैं, जिससे आपके उसमें सिलेंडर के दो वॉल्स ऑपरेट होते हैं, चाहे वो आपका ओपनिंग वॉल हो चाहे वो आपका एग्जॉस्ट वॉल हो। तो कैम्स को हम लोग वहाँ यूज करते हैं। ये देखिए ये स्फेरिकल टाइप का फॉलोअर है, इसमें जो इसकी शेप है वो स्फेरिकल है, ये वाली शेप जो है इसकी, और ये कैम है जो रोटेट कर रही है। ये बिल्कुल क्लियर व्यू है जो आपको बता रहा है कि किस तरह से कैम जो है वो इसेंट्रिक टच पे हम लोगों में जुड़ी होती है। और ये आती है अगर हम फॉलोअर को उसकी मूवमेंट के बेस पे डिफाइन करना चाहें, ऑक्सीलेटरी मोशन मीन्स वो ऑक्सीलेट करेगा। जैसे आप ऊपर वाले एग्जांपल में देख रहे हैं, अगर पिंक कलर की कैम लगातार रोटेट करेगी तो जो येलो कलर का फॉलोअर है रोलर की फॉर्म में वो ऑक्सीलेट करेगा, उसकी मोशन ये रहेगी, इस तरह से ऑक्सीलेट करेगा। और नीचे ट्रांसलेटरी मोशन है मीन्स अप एंड डाउन, इस तरह से अगर आपका फॉलोअर मूव कर रहा है तो वो ट्रांसलेटरी मोशन है। फिर फॉलोअर की पोजीशन से भी हम लोग उसको क्लासिफाई कर सकते हैं। फर्स्ट इज इन लाइन, इन लाइन में आप देखिए कि जो कैम का एक्सिस है वर्टिकल एक्सिस, वही एक्सिस के ऊपर फॉलोअर को शिफ्ट किया हुआ है, जो मतलब फर्स्ट पोजीशन है फॉलोअर की और कैम के एक्सिस की, वो दोनों इन लाइन है, एक्सिस में कोई प्रॉब्लम नहीं है कहीं कोई। और दूसरा है ऑफसेट, ऑफसेट में जो कैम का एक्सिस है और जो फॉलोअर का एक्सिस है आप देखिए उनके बीच में डिफरेंस है। ऑफसेट का मतलब कितना मेन कैम एक्सिस से आपका फॉलोअर एक्सिस अलग चला गया, वो उसको ऑफसेट बोलते हैं। तो ये दो तरह के फॉलोअर पोजीशन के ऊपर भी हम लोग डिफाइन कर पाते हैं। सो आई थिंक दिस इज सफिशिएंट फॉर, बिकॉज इसमें बहुत काम है जो करने वाला है। आई मे स्टॉप ओवर हियर, मे बी इन अनदर अनदर थिंक वी कैन गो फॉर this okay, detailed sir. view of cam or maybe some numericals of cam. Amit ji, I think I may put my sincere thanks to Parul University, HOD Madam Bindi Thakur, OSCC Tejesh ji, Mr. Amit, and my wonderful audience. My best wishes to all of you. Stay safe. Thanks a lot, sir, for your precious time and your precious knowledge to share with our students and all the faculties. Thanks a lot, sir. Thanks a lot from the Parul University. Thanks a lot from Diploma Studies. And thanks a lot from my principal ma'am and Dindi ma'am. Thank you, sir. Thank you. Thank you, Amit. Thank you very much. So you kindly convey my thanks. Sir, we would like to say that your efforts were very deep. You had prepared excellent presentation. I hope it will be good for your students, sir. They might not get bored. Yes, sir, it will be helpful to our students. Hello. Yes, sir, it will be helpful to our students. I thank you once again from behalf of Parul University, from behalf of Diploma Studies. Ma'am is back. Ma'am, boliye. Yes, sir. Sir, the efforts you made were really helpful. Your presentation and the animations you used for the students were really helpful and beneficial for them. Yes, sir. Thank you. You kindly convey my phone number and email. Okay. Sure. Sir, we will share your presentation also among our students. Okay, ma'am. I think so. He is not able to listen. I will call him personally and tell all the details. Okay. Okay. Thank you. Thank you very much. Thanks a lot, ma'am. Thanks for your support. Okay.
Thanks, sir. Well done. Okay, I'm ending the sir meet now. And phone number, whatever they help I can do. Okay, with you. Definitely, sir. I will share. Thank you. Thank you very much. Ma'am, we have to leave or Brijesh sir will end? Yes. No, we can leave now. We can leave. Okay, sir. Thank so you once again, sir. You have to end the session. How? Okay, sir. How? Okay, sir. Thank you. Thank you. Yeah, like last year, I don't want to. Last year, I don't want to. Stop recording.